السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللہ پاک جل شانہ نے اس عالم کو دار الاسباب بنایا ہے، یہ دار السبب ہے. محنت، حرکت، کوشش کو سبب قرار دیا ہے اور لازم قرار دیا ہے. بغیر محنت کے اللہ پاک چاہے دے دے، وہ قادر ہے، کریم ہے، کیونکہ ایک میرے رب کی قدرت ہے، ایک میرے رب کی سنت ہے. بھائی اب بس کرو، ادھر سے ایک تصویر کھینچتا ہے، ادھر سے بھی ایک نے کھینچی، ابھی وہ کہتے ہیں اس کو پتہ ہی نہیں. بات ہی سنیں، تصویریں کیا کھینچیں گے. ایک قدرت ہے اللہ کی اور ایک اللہ کی سنت ہے. میرا رب جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے. بغیر زمین کے غلہ دے دے، اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. بغیر زمین کے غلہ دے دے، ساری زمین تابع کی بن جائے، آسمان سے پانی کا ایک قطرہ نہ گرے، میرا رب قادر ہے. بغیر بکری کے بچہ دے دے، بغیر انسان کے انسان دے دے، بغیر کھائے پیٹ بھر دے، اور بغیر پیٹ بھرے زندگی کا نظام چلے، ہر چیز پہ قادر ہے. واللہ غالب علی امرہ، میرے بندوں میرے امر ہمیشہ غالب رہے گا، لیکن تمہیں خبر نہیں ہے، تمہیں خبر نہیں. رب ہر چیز پہ قادر ہے، میرا رب ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. ایک میرے رب کی قدرت ہے اور ایک میرے رب کی سنت ہے. سنت یہ ہے کہ جیسے کرنی ویسے بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، دوزخ بھی ہے، جنت بھی ہے، محشر بھی ہے، مر کے دیکھ. یہ سنت ہے. مقافات عمل، نیکی کے سلا نیکی، بدی کے سلا بدی، چاہے معاف کر دے، کریم ہے، چاہے پھر اس کا سلا دے دے. اللہ نے اس دنیا کو محنت کا ذریعہ بنایا ہے، لیکن رب محنت کا محتاج نہیں ہے. کتنے دنیا میں مالدار آپ کو ایسے ملیں گے جن کو کہیں سے مال مل گیا، ورثہ مل گیا، بیوی کی طرف سے، کوئی خالہ کی طرف سے، کسی بھی طرف سے، یا کوئی اچانک مل گیا، یا پھر اللہ پاک نے اس کی مقدر اور نصیب میں ایسا لکھا، اس نے تھوڑا سا ہاتھ پاؤں مارا، تھوڑا سا چلا پھرا، رب نے نظام، دولت، مال، چیزیں اس کے ارد گرد ایسی اکٹھی کر دی کہ خود اسے پتہ نہ چلا کہ کہاں سے آیا. اللہ محنت کا محتاج نہیں ہے، لے محنت کو لازم قرار دیا ہے. اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، خود اسباب اسی نے بنائے ہیں، لیکن اسباب کو لازم قرار دیا ہے. اللہ پاک جل شانہ نے بغیر ماں کے بیٹا دیا، بغیر باپ کے بیٹا دیا مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو، عیسیٰ علیہ السلام. کائنات میں یہ مثالیں دی ہیں. اما ہوا کو بائیں پسلی سے پیدا کی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی مثالیں دی ہیں. میں ایسا کر سکتا ہوں اور ایسا کرنے میں قادر ہوں، تو میری قدرت اور طاقت کو تم سمجھتے نہیں. یہ مثالیں دی ہیں. لیکن دنیا دار الاسباب ہے. محنت کرتے کرتے ایک وقت آتا ہے انسان اتنا اس دنیا اور سبب پہ اتنا یقین بن جاتا ہے، پھر کہتا ہے شاید اس کے بغیر کائنات ہے ہی نہیں، اور سبب پہ ایسا یقین اس کا مضبوط ہو جاتا ہے.
और इसी सबब में फिर घूमता रहता है। जिसको मैं एक लफ्ज कहा करता हूँ, हरकत है बरकत नहीं है। हरकत है, बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बड़ी कोशिश कर रहे, पर बरकत नहीं है। मुझे उस दिन एक जवान कहने लगा, बहुत कोशिश करता हूँ, बहुत मेहनत करता हूँ, बहुत स्ट्रगल, जद्दोजहद, सैक्रिफाइस, इधर उधर, मिलता कुछ नहीं है। तो मैंने उसे कहा, हरकत है बरकत नहीं है। दुनिया की वह उम्मत है जिसको रब ने लफ्ज बरकत अता फरमाया है, वह है मेरे मदीने वाले की उम्मत। फिर मदीने वाले की उम्मत में वाहिद एक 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 गिरोह है, एक हिस्सा है, वह है मुसलमान जिसको लफ्ज बरकत मिला है। यहूदी के पास लफ्ज बरकत नहीं, ईसाई के पास लफ्ज बरकत नहीं, हिंदू सिख के पास लफ्ज बरकत नहीं, आपके पास लफ्ज बरकत है। और इसलिए किसी लुगत में, किसी डिक्शनरी में बरकत का माना नजर नहीं आता, सिवाय इस्लाम के निजाम का। सारी हरकत हो जाए और बरकत ना हो, तो सारी मेहनत किए के ही पे पानी फिर जाता है। वो एक गुजरी का वाक्य आता है कि दूध में पानी मिलाती थी, चांदी के कंगन बनवाए, मिलाते मिलाते इतना हो गया कि चांदी के कंगन बना लिए। और एक दफा नहर में से अपने मटके में पानी मिला रही थी दूध के डोल में, तो वो कंगन हाथ से ऐसे फिसले कि नहर में चले गए। बड़े गोते लगाए पर न मिले। फिर सारी जिंदगी कहती थी कि गुजरी ना बनना, तो कहती थी वो तो खुद गुजरी है, तो कहती थी गुजरी ना बनना। मैंने सारी जिंदगी मेहनत की, कंधे पे दूध और दर दर बेचा और आना आना पैसा पैसा इकट्ठा किया और उसमें दूध में पानी मिलाया, हरकत की, मुझे जो पैसा मिला मैंने उसको बरकत समझा। फिर मोटे मोटे चांदी के कड़े बनवाए, फिर वो मैंने पहने, फिर बड़े बड़े अच्छे लगे और मैं जमाने को दिखाती थी और लोग भी देखते थे, पर बातें मुझे इल्म नहीं था कि उसमें बरकत नहीं। और वही हुआ कि फिर रब ने इकट्ठा एक पल के अंदर छीन के फारिग कर दिया। हमारी जिंदगी मुसलसल हरकत में है, सरकत हरकत में है, सुबह होती है, शाम होती है, यूं जिंदगी तमाम होती है। हमारी जिंदगी मुसलसल हरकत में है, क्या बरकत है? और बरकत नस्लों तक जाती है। मेरे मौलवियों में बरकत बहुत बहुत ज्यादा मैं बयान करता हूँ। मेरे दर्श उठाएं और दर्श उठा के उसमें लफ्ज बरकत तलाश करें तो बहुत ज्यादा बयान करता हूँ। इस वक्त उम्मत के फख्र, उम्मत की गुर्बत, जिसको लफ्ज महंगाई कहा जा रहा, जिसको लफ्ज क्राइसिस कहा जा रहा, जिसको लफ्ज 9/11 कहा जा रहा, जिसको लफ्ज हादसा कहा जा रहा, जिसको लफ्ज दहशतगर्दी कहा जा रहा, जिसको मुख्तलिफ बदअमनी का, इस वक्त उम्मत का फख्र है, ये फितने हैं। इसकी बुनियादी वजह उम्मत से बरकत हटी है और कसरत मिली है। किसी ने लाख नहीं देखा था, किसी ने करोड़ नहीं देखा था। मैंने बताया था कि मेरे एक दोस्त हैं, उनका नाना था, उसका नाम नाना लाखापति कहते थे, मुझे पता नहीं क्या नाम था। उस दौर में उनके पास लाख रुपए था, किसी ने करोड़ नहीं देखे थे। मुझे एक साहब कहने लगे, एक बाबे ने कहा उसकी जमीन डिफेंस में आ गई, लाहौर में कोड़ियों की टके की जमीन थी। उसने कहा ना मैं बैंक में पैसे नहीं, मुझे पैसे सामने दिखाओ। जब नोटों का तोड़ा दिखाया तो बाबा वहीं मर गया, शादी मर्ग हो गया, खुशी से मर गया। इस वक्त उम्मत सारी की सारी कसरत को बरकत समझ बैठी है। उम्मत के बुनियादी मसाइल की बुनियादी वजह शादी में बरकत नहीं है, रिस्क में बरकत नहीं है, उम्र में बरकत नहीं है, वक्त में बरकत नहीं है, सांसों में बरकत नहीं है, दिन में बरकत नहीं है, महीने में बरकत नहीं है, हफ्ते में बरकत नहीं है, साल में बरकत नहीं है, दुकान में, रिस्क में बरकत नहीं, 6 महीने की दंडम होती है बरकत नहीं, 1 महीने की तनख्वाह होती है बरकत नहीं, सूट पहले कितना कितना अरसा चल जाते थे बरकत नहीं,
जूती पहले कितनी ज्यादा हंडती थी, चलती थी, बरकत नहीं, पेन में बरकत नहीं, कागज में बरकत नहीं, खाने में बरकत नहीं, अरे आपस की मोहब्बत में बरकत नहीं, सुबह शाम में बरकत नहीं, और हमारे बादशाहों में बरकत नहीं, हमारी रियाया में बरकत नहीं, जिंदगी से बरकत उठ गई है। सब कुछ है, बरकत नहीं है, और ये बरकत सिर्फ ईमान वाले के पास है। इसका मफहूम समझ भी उसी को आएगा और किसी को समझ भी नहीं आएगा। जा, रब तुझे बरकत दे, दुआ देते थे। मुझे एक बंदे ने कहा, अल्लाह आपको बरकत दे। उसका मसला, मैंने उसको कोई तस्वीर वजीफा बताया, करीम ने उसका काम कर दिया। मैं कौन होता हूँ मोहताज, भिखारी मंगता मैं उसका काम करूँ, मेरे को अपने काम में मैं मोहताज हूँ। मैंने अल्लाह का नाम दिया, करीम ने उसका काम कर दिया। मुझे कहने लगा, जा आप, अल्लाह पाक आपको बरकत दे। यकीन जानिए, मैं कलम में लिख रहा था किसी मरीज का कोई नुस्खा, मेरा कलम वहीं रुक गया। इस बंदे ने आज मुझे कितनी अजीम दुआ दी है, रब तुझे बरकत दे। और रब जब बरकत देने में आता है, बरकत देने में आता है, रब बरकतों के दरवाजे खोल देता है, इज्जतों के, वसतों के, राहतों के, रहमतों के, कामरानी और कामयाबियों के दरवाजे खोल देता है। जब रब बरकत देने पे आता है, और वही रब है जब बरकत लेने पे आता है, माल भी होता है, रकबे भी होते हैं, दुकानें भी होती हैं, जमीनें भी, सब कुछ रहता है। घर में खाने पीने के लाले पड़े हुए होते हैं, और घर में खाने पीने का निजाम बहुत कमजोर होता है, और घर का निजाम बहुत खत्म हो जाता है। समझ ले, बरकत उठ गई है। मैंने हजरत दीनपुरी रहमतुल्लाह के बारे में बताया कि वो दरवेश इतना ज्यादा बरकत का ख्याल रखते थे कि लंगर पक रहा था और पकाने वाले बावर्ची ने कफगीर मारा देग पे, और आवाज ऐसे पैदा हुई, ऐसी पैदा हुई जैसे नक्कारे की आवाज है। तो हजरत ने फरमाया, सहबे नजर थे, सहबे कश थे, सहबे कमाल थे, एक दिल की आंखें हैं, एक चेहरे की आंखें हैं, अल्लाह मुझे आपको दिल की आंखें अता फरमाए। उनकी दिल की आंखें खुली हुई थी। फरमाने लगे, फकीरों, ये सारा लंगर उठा के पान जमीन में दफन करा दो, इन दरवेशों को ना खिलाओ जो मेरे पास अल्लाह अल्लाह सीखने आए हैं, क्योंकि मैंने आंखों से देख लिया इस लंगर में बरकत नहीं है। घर का खाना बीमार नहीं करता, बाहर का खाना बीमार कर देता है। सुना आपने, याद रखिएगा, घर के खाने में, बाहर के खाने में पकाने वाला हालत जनाबत में है, क्या उसने गुस्ल किया है? आप कैसे यकीन कर सकते हैं? फिर बीवी के खाने खिलाने का जज्बा क्या होता है, अम्मा के खिलाने का जज्बा क्या होता है, बेटी के खिलाने का जज्बा क्या होता है, बाहर वालों के खिलाने का जज्बा क्या होता है? जज्बे ऐसा नहीं करते, उसकी नजर सेहत पे होती है, उसकी नजर पेट भरने पे होती है, उसकी नजर उसकी जेब पे होती है। हमारी जिंदगी में हरकत है, खुशकिस्मत है जिसके पास बरकत भी हो। हरकत है, नमाज के लिए दुकान ऑफिस का बंद करना या दो हिस्सों में तकसीम करना कि एक पहले और एक बाद में पढ़े, बगैर इसमें कारोबार का नुकसान और घाटा नजर आ रहा, लेकिन एक आसमानी निजाम, एक आसमानी पैगाम कह रहा कि नहीं, इसमें बरकत होगी, इसमें बरकत होगी। कल की बात है, कल की बात है, दो बंदे मेरे पास आए, आते जाते रहते थे, तो मैंने पूछा, ये आपकी क्या लगती हैं, बीवी है? कहने नहीं। तो कहने लगा, आप उसको कह तो रहे हैं कि हमारा निकाह हो जाए, तो मैंने कहने के बंदे, हलाल होगी तो बरकत होगी, लो मैं आपका भी निकाह पढ़ा देता हूँ। मैंने बुलाया दो बंदों को, दो बंदों को सामने बुला, गवाह बुला के 5,000 रूपए, 10,000 पता नहीं कितने, 5 हाथ मार करा के मैंने उनका निकाह पढ़ा। मैं कह, जाओ खाओ पियो, हलाल में बरकत है, जिंदगी की राहों में बरकत को तलाश करें।
हरकत खूब करें, पर उस हरकत में बरकत को जरूर देखना। कारोबार की हरकत, बिजनेस की हरकत, सर्कुलेशन, मूवमेंट, इंडोर आउटडोर एक्टिविटीज, सारा कुछ करें, दिन एक रात कर दें, बरकत तलाश कर लेना। शाम के बाद रात गए तक जो रोजी तू कमा रहा और घर वालों को बीवी बच्चों को वक्त नहीं दे रहा, उसमें तलाश कर क्या बरकत है। ये मैं आपसे और मुझसे, आप मुझसे सवाल करें। मुझे एक बंदा आया, मुझे कहने लगा कि आपका मैंने दर्श सुना कि तेल वाले मुल्कों में के रिस्क ऐसे उड़ जाता है जैसे तेल उड़ जाता है, पेट्रोल को बंद बोतल में लाख रखो। मुझे कहने लगा मैं 40 साल रहा हूँ, 40 साल, 40 साल में जिंदगी में कुछ नहीं पाया। तो मैंने कहा कि क्या ख्याल है कैसे। कहने लगे सबसे पहली जो चीज है कि जो खूनी रिश्ते होते हैं, जिनकी खिदमत या जिनके साथ ताल्लुक लाजिम होता है, इंसान उन्हीं से चला जाता है। मेरी माँ मर गई थी, मैं माँ के जनाजे में नहीं था, बीवी बच्चे 19 साल से ज्यादा यहाँ सिसकते रहे, साल में 2 साल के बाद महीने 2 के लिए आता था, और वो भी आते ही पुरानी रंजिशें, गलत फहमियां, वो 2 महीने झगड़ते हुए गुजर के गए, फिर चला जाता था। उनका हक दबा के मैंने जो रिस्क कमाया था, वो रिस्क मेरे पास रह कैसे सकता है, जिस रिस्क के पीछे बीवी की सुस्तियां और तन्हाइयों की अलह हो, जिसके पीछे माँ की हाय हो, और जिसके पीछे अम्मा और अब्बा की तलाश हो कि बाप कहाँ है। वो रिस्क बरकत का जरिया बन जाएगा, चैन और सुकून का जरिया बन जाएगा, कैसे मुमकिन है। मैं नहीं कहता कि आप बोरिया पहन के जंगलों में निकल जाएं। इस्लाम ने रहबानियत और बलंगी नहीं सिखाई। इस्लाम कहता है कि छोड़ दो नजा मस्जिद, न कर सजदे वजू के, तोड़ दे कूदे, शराब इश्क पीता जा, यही तेरी इबादत है। मैं नहीं कहता कि जंगलों में निकल जाएं। ये घर, ये बच्चे, ये जिंदगी, ये कारोबार, ये माशरा, हमने इसके साथ रहना है, हमने इसके साथ जिंदगी के दिन रात गुजारने हैं। लेकिन इसके साथ रहते हुए हम ये देखें, क्या हम इसके साथ रहते हुए बरकत को तलाश कर रहे हैं? क्या हमारी इस हरकत में बरकत है? क्या हमारी जिंदगी के सांसों में बरकत, दिन में बरकत, राहों में बरकत, सुबह में बरकत, शाम में बरकत, लम्हों में बरकत, रकम पैसे में बरकत, हमारी उम्र में बरकत, हमारे गुर्दे में बरकत, हमारे दिल में बरकत, हमारी आंखों में बरकत, हमारे जिगर में बरकत, हमारी आंखों में बरकत, हमारे दिमाग की मेमोरी में बरकत, हमारे रूए नस नस जोड़ अंग अंग में क्या बरकत है? ये बरकत का लफ्ज किसी ऐसे बंदे को कहें जो जानता नहीं हो बरकत क्या होती है, उसको समझाने के लिए कहना पड़ेगा कि ज्यादा चीज हो। अच्छा अच्छा कसरत को बरकत कह रहे, जबकि इस्लाम कहता है, मेरे मदीने वाले का निजाम कहता है, मेरी आता कमली वाले की तरतीब कहती है, इससे मुराद कसरत नहीं, इससे मुराद अर्श की एक रहमत है, अर्श का एक निजाम है, अर्श की एक ताकत है, अर्श की एक ताईद है, जो बंदे के साथ शामिल हो जाती है, उसको बरकत कहते हैं। जिस तरह जन्नत नजर नहीं आती, बरकत नजर नहीं आती, सांस जिंदगी में है नजर नहीं आते, बरकत नजर नहीं आती, लेकिन होती है, जिंदगी है मेरे जिस्म में, मुझे नजर नहीं आती, यही जिंदगी जब खत्म हो जाती है मैं मुर्दा बन जाता हूँ। इस तरह बरकत है, कदर है, नजर नहीं आती, फरिश्तों का निजाम है नजर नहीं आता, इस तरह बरकत भी है, मुनकर नकीर है कोई मुझे नजर नहीं आते, इस तरह बरकत भी नजर नहीं आती। इस पूरे हॉल में ऑक्सीजन है पर नजर नहीं आती, इस तरह बरकत भी नजर नहीं आती। फरिश्तों का निजाम है मेरे चारों तरफ, नजर नहीं आती, इस तरह बरकत भी नजर नहीं आती। मेरे कंधे पर किरामन कातबीन बैठे हैं, या लगून आता सालून, लिखते हैं जो मैं करता हूँ, जानते भी हैं, मुझे नजर नहीं आते, इस तरह बरकत नजर नहीं भी आती। और अल्लाह की जन्नत है, मुझे नजर नहीं आती, इस तरह बरकत नजर नहीं आती। जिन्नात सारे आलम में फैले हुए हैं, मुझे नजर नहीं आते, इस तरह बरकत नजर नहीं आती। खाना जिसमें बदन बना, खून बना, मुझे नजर नहीं आते, लेकिन निजाम है, इस तरह बरकत नजर नहीं आती।
इस खाने में विटामिन ए है, मुझे नजर नहीं आती, लेकिन है, बैकअप नजर नहीं आती है। इस खाने में विटामिन के है, इसमें आयरन है, इसमें पोटाशियम है, इसमें कैलोरीज ज्यादा है, इसमें कैलोरीज कम है, नजर नहीं आती लेकिन है। इसमें ऐसी चीजें हैं जो शुगर बढ़ाती हैं, कहाँ है तू दिखा, नजर नहीं आती लेकिन मैं मानता हूँ। बरकत भी नजर नहीं आती, तुझे माननी पड़ेगी। इस खाने से मेरा ब्लड प्रेशर हाई होगा, कहाँ है दिखा, नजर नहीं आता लेकिन हो जाता है। इसी तरह इस खाने से मैं बरकत नहीं है, इसमें बरकत नहीं है लेकिन होता है, इसमें बरकत है लेकिन होती है। इस वक्त सारा आलम जो गर्दिश में है, जितना उम्मत में पैसा अब देखा आपसे पहले देखा ही नहीं था, आपसे पहले नहीं देखा था। आज से 80 साल पुराने, 90 साल पुराने, 70 साल पुराने वो बाबे को उठा के देखा, पूछो कि पैसा कहाँ होता था। पर चीजें थी, सेहत थी, सुकून था, घर छोटे थे, खानदान बड़े बड़े थे और उनमें जिंदगी की राहत और सुकून था। जितना उम्मत ने वसाइल अब देखे हैं, अब से पहले थे ही नहीं। जितना हमारे इस हाल में लाइटें जल रही और रोशनी है, मैं आपको वाजे, आप मुझे वाजे, मैं आपकी आंखें आंखों की भमे भमों के अंदर की पलकें मैं आपको देख रहा हूँ, आप मेरी देख रहे हैं। इतने न रोशनियां थी, न इतनी हवाएं थी, कुछ नहीं था, पर जिंदगी और थी। उम्मत ने जितने वसाइल अब देखे हैं, इससे पहले उम्मत ने वसाइल नहीं देखे थे, नहीं देखे थे। भाई सोने वालों को उठा दो दीवार के साथ, सोने वालों को। एक बंदे को अगर अपनी गाड़ी, उसको कहा जाए तो यहां से मिजनाबाद जा और गाड़ी चला, वैसे सोएगा, सोएगा ठीक सोएगा, वो कहेगा मैं सोऊं को एक्सीडेंट हो जाएगा। जितने उम्मत को वसाइल अब मिले हैं, उम्मत को आज तक इतने वसाइल कभी नहीं मिले थे। जितनी उम्मत आज तंग है, आज तक इतनी तंग नहीं थी। उम्मत जितनी आज परेशान है, सच बताऊं नहीं परेशान थी। यकीन जानिए आप नहीं गुमान कर सकते। सोचते सिसकते रोते रुलते बंदे मेरे पास जब आते हैं, मेरा दिल ऐसे अंदर से पिघल जाता है, टूट जाता है। क्या है इसके पास तो दौलत बहुत ज्यादा है, इसको तो कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए थी। इसके पास दुख बहुत ज्यादा है, इसके पास माल बहुत ज्यादा है, इसको तो कोई दुख नहीं होना चाहिए था। इसके पास वसाइल तो हद से ज्यादा है, इसको तो कोई सुकून जिंदगी गुजारनी चाहिए थी। फिर ऐसा क्यों होता है, फिर ऐसा क्यों हुआ? हरकत है, बरकत नहीं है। हरकत है, सारी मशीनरी चल रही, सड़कें सारी की सारी मसरूफ हैं, लाहौर की ट्रैफिक ब्लॉक है। हरकत है, बरकत नहीं है। आज की सुबह हुई थी, आज की शाम हो गई, सुबह हुई थी, आपको पता है हुई थी, कहाँ गई? आज रात अभी कहाँ चली जाएगी? सच बताऊं, रात इतनी मुख्तसर हो गई है, लंबी होते हुए भी जिस्म अंगड़ाइयां लेके थक जाता है। हर जिस्म उठता है कहता है मेरी नींद पूरी नहीं हुई, जबकि बहुत घंटे नींद कर चुका होता है। कोई जिस्म मुझे ऐसा बताए जो कहे कि नहीं मैं हल्का बुलका हूँ, कोई खुशकिस्मत जिस्म यकीनन होगा। कहाँ गई नींद और कहाँ गई रातों की बरकतें, कहाँ गई दिन का लंबा होना और उस दिन के अंदर का निजाम? मदीने वाले के दौर में बरकत थी, मदीने वाले के दिनों में बरकत थी, मदीने वाले के दौर के मदीने में बरकत थी, मदीने वाले के दौर की मस्जिद नबवी में बरकत, मस्जिद नबवी वाले आमाल में बरकत, मस्जिद नबवी वाले कमालात में बरकत, आपके अफआल में बरकत, और मेरे मदीने वाले के दौर के अंदर की रूहों में बरकत, सांसों में बरकत, सोचों में बरकत, उनके विजदान कैफियतों में बरकत। आज भी बरकत लेनी है, वही दौर लाना होगा। अगर वही दौर नहीं आ रहा, वही वसाइल लाने होंगे
وہ وسائل کیا ہیں؟ وہ اعمال نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں، اس کے علاوہ کوئی نظام نہیں ہے۔ میرے پاس تو لوگ آتے ہیں، لوٹے بوٹے آتے ہیں، پریشان آتے ہیں، لیکن جب وہی لوگ ہیں جو زندگی کے برکت کا نظام پاتے ہیں، رب انہیں مدینے والے کی برکتوں کے دروازے دے دیتا ہے، آل و اصحاب کی برکتوں کے دروازے دے دیتا ہے، آل بیت کو جو فیض ملا تھا، برکتیں ملی تھی، وہی انہیں دے دیتے ہیں، اللہ دے دیتا ہے۔ اس دور میں، جس دور میں ہواؤں اور فضاؤں میں سود ہے، جس دور میں ہواؤں اور فضاؤں میں جھوٹ ہے، جس دور میں ہواؤں اور فضاؤں میں غیبت اور خیانت ہے، جس دور میں ہواؤں اور فضاؤں میں کینہ اور بغض ہے، جس دور میں ہواؤں اور فضاؤں کے اندر دکھ اور فریب ہے، ہواؤں اور فضاؤں میں جس دور میں ہے، سارے ایسے نہیں، میں ہواؤں کی بات کر رہا ہوں، اللہ کے نیک صالح سچے بندے موجود ہیں، موجود ہیں، جن کی وجہ سے میں آپ روٹی کھا رہے، جن کی وجہ سے میں آپ سانسیں لے رہے، جن کی وجہ سے میں آپ دن رات گزار رہے، جن کی وجہ سے میں آپ زندگی کا اوڑھنا بچھونا چل چلاؤ چل رہا۔ فضاؤں میں جھوٹ کا جادو ہے، دھوکے فریب کا جادو ہے، فضاؤں میں حسد اور کینے کا ایک نظام چل رہا ہے۔ جس دور میں، اس دور میں بھی نبوی اعمال کریں، تاثیر مل جاتی ہے، پھر معلوم ہوا کہ کوئی انتہائی درجے کا آخری کریم ہے، وہ رب سپرلیٹو کریم ہے، ایسا کریم ہے۔ اس دور میں میں اسے بیٹھا سوچ رہا تھا، کیا سوچ رہا تھا، پرسوں کی بات ہے، میرے بیٹے اون محمد غزالی کو 5 دن بخار نے نہیں چھوڑا، بیچارہ اتنا سارا ہو گیا، دن رات بخار بخار بخار۔ میں نے کیا کیا، رات کو اٹھ کے دو نفل، رات کو دو نفل پڑھے، اور دو نفل پڑھ کے نا پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم سے آخر تک، یہ میں نے پہلی رکعت میں پڑھی فاتحہ کے بعد، مسلسل پڑھی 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 پڑھی، بہت دیر پڑھتا رہا پڑھتا رہا پڑھتا رہا پڑھتا رہا، پھر رکوع کیا، سجدے کیے، پھر دوسری رکعت میں فاتحہ کے بعد پھر یہی پڑھی، بہت زیادہ پڑھی، اور پھر میں نے دعا مانگی، اور پھر سجدے میں گر کے دعا مانگی کہ مولا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، جب انام یہ لوگوں کو بتاتا ہوں تو لوگوں کو ٹھیک کر دیتا ہے، مجھے وہی تاثیر دے دے جو کسی تو نے منگتے کو دی تھی، جو کسی بھکاری کو دی تھی، جو کسی مظلوم کو دی تھی، کسی دکھیارے کو دی تھی، کسی رمخارے کو دی تھی، کسی پردیسی کو دی تھی، اللہ وہ تاثیر دے دے، اس بچے کو صحت یاب کر دے۔ میں سلام کر کے اٹھا، میں نے اہلیہ سے کہا، میں کہ انشاءاللہ صبح اللہ اس کو ٹھیک کر دے گا، اور اللہ کے نام کی برکت ہے، وہ صبح اٹھا بخار ٹوٹ گیا اور ٹھیک ہو گیا۔ جب اس کو صبح دیکھا بالکل بخار ٹوٹا، ویسے بھاگتا کھیل رہا، میں نے کہا واہ مولا واہ، جن فضاؤں میں جھوٹ دھوکھا، جن نظروں میں جھوٹ دھوکھا، جن سانسوں میں فریب دھوکھا، جن سانسوں کے اندر زندگی دو نمبر ہو، اس کی بھی تو سن لیتا ہے، تو سپر لیٹو کریم ہے، ہائی درجے کا، آخری درجے کا، اعلیٰ سے اعلیٰ کریموں کا بھی کریم ہے، رب ارباب کریموں کا کریم۔ جس دور میں، جس دور میں زندگی کا انداز ہی وہ ہو جائے جو میرے رب کو مطلوب ہی نہیں، میرے رب کو مطلوب اور چیز ہے، میرے رب کو مطلوب اور چیز ہے، وہ مدینے والے کی غلامی ہے، وہ آقا کی غلامی ہے، وہ مدینے والے کے ساتھ وفا ہے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، وفا ہے۔ جو بے وفا قوم ہو سوائے چند لوگوں کے، جو بے وفا امت ہو سوائے چند اللہ والوں کے، ان بے وفاؤں کے ساتھ رب کی وفا پھر بھی وہی ہو تو کریم نہیں ہے تو کون ہے؟ ان بے وفاؤں کے ساتھ رب کی وفا پھر بھی وہی ہو، پھر بھی وہی ہو تو وہ کریم نہیں ہے تو کون ہے؟ اس کی کرم، اس کی عطا، اس کی شفقت، اس کی مہربانی، اور اس کی ذرہ نوازیاں، اس کی انتہا، انتہا اور آخری درجے کی انتہا۔ اب
अपनी जिंदगी के दिन रात तलाश करें, मैं भी आप भी, मैं भी मोहताज और मंगता हूँ, भिखारी हूँ, अपनी जिंदगी के दिन रात तलाश करें। ये दिन ये उम्र जिसे तुम संजय हो, ये हर दम तन को चुनती है, जिस लकड़ी के बल बैठे हो, दिन रात ये लकड़ी घूमती है, और तुम कपड़े कपड़ा बांधो, तुम गठरी बांधो कपड़े की, और देख अजल सर घूमती है, और मौत कफन के कपड़े का यहाँ ताना बाना बुनती है। जिंदगी की सारा निजाम समेटा जा रहा, उम्र की बरकतें खत्म हो गईं, लेकिन जो बरकत वाले अमाल हैं उनमें बरकत है। जो बंदा अपनी नमाज की पहली रकात में अलम नशरा और दूसरी रकात में अलम तरह कैसा पढ़ेगा, रब उसके उम्र में बरकत, रब उसके रिज़्क़ में बरकत, रब उसकी सेहत में बरकत, रब उसके वक्त में बरकत, रब उसकी बरकत में बरकत, रब उसकी जिंदगी में बरकत, रब उसकी सांसों में बरकत, रब उसकी दौलत में बरकत, रब उसके जिगर गुर्दों और आसाद और पत्थों में और 360 जोड़ों में बरकत, और रब उसके जमाने में बरकत, उसके मकान में बरकत, और रब उसकी दौलत में, रिस्क में, कारोबार में बरकत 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 अता फरमाता है। वो बड़ा करीम है, आज के दौर में उसे जानता है, वो रब जानता है। इन्होंने जिब्रील को तो देखा ही नहीं, इन्होंने मेरे आका मदीने वाले को देखा नहीं, इन्होंने बिलाल को नहीं देखा, इन्होंने हसन हुसैन रिजवान अल्लाह अजमाइन शहजादों को नहीं देखा, इन्होंने देखा ही क्या है। ये पैदा हुए तो फितने के दौर में, इनकी आंखें बंद हुई तो फितनों के दौर में, तो बड़ा करीम है, वो जानता है मेरे दर्दों को जाने, मेरे सूलों को जाने, मेरे जख्मों को जाने, मेरे अंदर को जाने, मेरे बाहर को जाने, सब चीजों को जाने। जानने के बावजूद वो थोड़ी सी आहट पे कर्म कर देता है, वो मेरे आपके दर्दों को जानता है, वो जानता है बड़े कमजोर हैं, वो जानता है बड़े दर्दमंद हैं, वो जानता है बड़े ज़ईफ हैं, वो जानता है ज्यादा आजमाइशें, ज्यादा तकलीफें, ज्यादा इम्तिहान और बड़े बड़े कड़े दिन कड़ी रातें ये बर्दाश्त नहीं कर सकते, कमजोर हैं, कमजोर हैं, इसलिए बड़ी बड़ी आजमाइशें नहीं देता और बड़ी बड़ी पकड़े नहीं देता। अल्लाह पाक ने फरमाया ऐसा करो, हुक्म हुआ वक्त के नबी ने फरमाया तुम ऐसा करो, हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार न किया करो, हफ्ते वाले दिन मछली का, फिर सब्त, हम सब्त कहते हैं हफ्ते वाले दिन को, मछली का शिकार न किया करो, बस इतनी सी बात थी, बाकी सारे दिनों में करो। हफ्ते वाले दिन बनी इसराइल को उनके नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया न किया करो, इसी बात पे उन्होंने नहीं की, यही एक मुखालफत की थी, यही एक मुखालफत, इस एक मुखालफत में अल्लाह पाक को नाराजगी ऐसी आई, नाराजगी ऐसी आई, अल्लाह पाक ने फरमाया तुम सारे हो जाओ, कुल ना रहू कोनू किरदतन खासाइन, सारे के सारे तुम बंदर बन जाओ, रात को सोए सुबह उठे तो सारे बंदर थे, और उसके बाद अल्लाह पाक ने उनको खत्म कर दिया और कायनात को बता दिया एक नहीं मानोगे, एक नहीं माना, सिर्फ ये कि हफ्ते वाले दिन तालाबों से अपनी जगहों से मछली का शिकार ना करो, वो असल में छोटी सी आजमाइश थी, मेरा रब आजमाना चाह रहा था, ये मेरे हैं या तबीयत के हैं, ये मेरे हैं या मिजाज के हैं, ये मेरे हैं या अपने हैं, बस ये देखना चाह रहा था, ये देखना चाह रहा। हम कितनी नाफरमानियां करते हैं, वो एक हफ्ते की नाफरमानी थी, हफ्ते की नहीं हफ्ते के दिन की, मेरी तो सालों की नाफरमानियां, मेरी तो सुबह और शामों की नाफरमानियां, मेरी तो लम्हों घड़ियों की और सातों की और दिनों की नाफरमानियां, मेरा तो पल पल नाफरमान, मेरा तो अंग अंग नाफरमान, मेरा तो जी ही नाफरमान, तो नाफरमानियां ही नाफरमानी है, फिर भी करीम का नाम लें और अता फरमा दें, उससे बड़ा कोई करीम होगा? फिर भी उसका उसके मदीने वाले का कोई फरमान है जिसको मसनून दुआ कहते हैं, और उसका कुरान है जिसको कुरानी दुआ कहते हैं या आयत कहते हैं, और वो पढ़े और करीम की रहमत मुतवज्जे हो जाए, मालूम हुआ बरकत है हम मुतलाशी नहीं है, मालूम हुआ रहमत है हम तलबगार नहीं है, मालूम हुआ वो है हम चाहने वाले नहीं है, मालूम हुआ कायनात में नूर है हम उसके तसव्वुराती जिंदगी में क्या कैफियत में क्या
और वजूद में क्या मुतलाशी चाहने वाले नहीं, सब कुछ है, सब कुछ है इस कायनात में, अल्लाह है, उसका रसूल सल्लल्लाहु तआला सल्लम और उनके अनवारात और बरकात सब कुछ है, तो कोई मेरे चाहने में कोताही है, कोई मेरे मांगने में कोताही है, कोई मेरे अमल में कोताही है। सूरत अलम नशरा पढ़ी मैंने रकब के अंदर, और सूरत अलम तरह तरह से पढ़ी, निजाम मेरे लिए बदलना शुरू हो गया, बरकत मेरे लिए आना शुरू हो गई, मेरे दिन में बरकत, मेरे वक्त में बरकत, मेरी चीजों में बरकत। वो अमल मैंने एक दफा बताया था, उस अमल के फजाइल में ये बात भी लिखी हुई थी कि अल्लाह तेरी बरकत में भी बरकत अता फरमाया था, एक अमल मैंने आपको बताया था, उसमें ये लफ्ज लिखा हुआ है कि अल्लाह तेरी बरकत में बरकत अता फरमाएगा, बरकत में तेरी बरकत को अल्लाह बरकत देगा। हाय हाय, कसम मैं बहुत गमजदा हूँ, एक मंजर मैंने देखा है, फिर रब की तकदीर पे बात मैं देखा कि अल्लाह के फैसले अजब होते हैं, अल्लाह के फैसले अजब होते हैं, और अल्लाह पास चाहे तो इंसानों का जनाजा बंदा पढ़े उसी में बख्शिश हो जाए, लेकिन जितनी बड़ी जमात जितना बड़ा जनाजा, एक नेक आदमी का कल मैंने जनाजा पढ़ा, बहावलपुर का नवाब का जनाजा पढ़ा, नवाब के भाई थे इंग्लैंड में फौत हुए, उनकी मैयत लाई गई, और अगर वहां जनाजा होता तो वहां 3 से 5 से 7 लाख आदमी होता, और यहां जनाजा था, और मैंने अपने दोस्त से कहा जरा सफे गिनना, उसने सफे गिनी और सफा गिनने के बाद कहने लगे 280-300 बंदा था, और जिसका जनाजा था वो अरबपति नहीं था, वो खरबपति था, शाह महमूद कुरैशी ने जनाजे के बाद, क्योंकि उसका हम जुल्फ था, उसने जनाजे के बाद दुआ कराई, मैं खड़ा खामोश देख रहा, मैंने कहा मौला तू गरीब और फकीर के जनाजे पे ठाके मारता हुआ समंदर भेज दे, और ये और वो शख्स नेक था, वो शख्स नेक था, शहजादा फलाहुद्दीन अब्बासी बहुत नेक आदमी अल्लाह वाला था, पर इसके छोटे जनाजे ने मेरे अंदर के निजाम को ऐसे हिलाया, मैं अब तक हिल रहा हूँ। मौला अगर अपनी नगरी में होता वहाँ तो लोग 3 दिन से इसकी मैयत का इंतजार कर रहे, पर उसकी वसीयत थी मुझे लाहौर में यहीं दफन करना, सब तेरा निजाम अजीब है, एक बंदे की लाश मिली, बड़े दूर जाके गांव के स्पीकर में चंदे का ऐलान हुआ, एक लावारिस लाश है वो मिली है, और उसको चंदे से कफन देकर और दफन किया, कई दिनों के बाद ढूंढते ढूंढते बंदे पहुंचे, पता चला कि वो लाश तो एक बहुत बड़े लैंडलॉर्ड और जमींदार की थी, पर उसको कफन चंदे का मिल चुका था। वाह मौला तेरी बेनियाजियों, तेरा निजाम, तेरा निजाम, हम नहीं समझ सकते, हम कैसे फैसला कर सकते हैं कि उसके जनाजे में 300 आदमी थे, उसकी बख्शिश नहीं हुई थी, ना ना, वो तो बहुत नेक आदमी था, बड़ा अल्लाह वाला था, नवाब हो के अल्लाह वाला था बड़ा मुश्किल है, जिसके पास खजाने हो और अल्लाह वाला हो बहुत मुश्किल है। मुझे एक पुलिस वाले ने बताया कि उनके महल की चोरी हुई, और उसको हमने उसकी जो है वो चोर की वो जो तलाशी से माल लिया, तो उनके टॉयलेट की टूटियां सोने की थी, हाँ हाँ, हमाम की टॉयलेट की टूटियां सोने की, उस शख्स ने सोने की टूटी से पानी से जिंदगी, यह अनोखा निजाम है, हम नहीं सोच सकते, हम नहीं सोच सकते, हम गुमान नहीं कर सकते, हमारे पास है क्या, हम किसी के बारे में फैसला कर कैसे सकते हैं, हम किसी के बारे में सोच ही क्या सकते हैं। पर मेरी एक मिन्नत है आपसे, मेरी एक दरखास्त है आपसे कि सारी जिंदगी की हरकतों में बरकतों के सदा मुतलाशी रहना, ये मेरा पैगाम है, ये मेरा पैगाम है। आज मैं एक बंदे को साथ लेके अपनी कब्र की जगह तू ढूंढने गया, हमारे नजीर साहब हैं, मैंने कहा ले चल मुझे,
मियानी साहब गया मैं कि मेरी कहर की जगह हो, मुझे कहने लगे अभी बड़ी देर है। मैंने कहा जिंदगी नहीं। फिर मैंने एक जगह की निशानदही कही, मैं कहा यहाँ अगर जगह की कब्र की हो जाए, और मैं अल्लाह से वापस पे आता रहा, मौला बरकत वाली जिंदगी देना, बरकत वाली मौत देना, बरकत वाली कब्र देना। कोई खबर नहीं कि इस मुंह को क्या लिखी है, कोई खबर नहीं। और कब्र कहाँ लिखी है, कोई खबर नहीं। बे अये अर्जन तमोत, कौन सी जिंदगी, कौन से लम्हे, कौन सा दिन, कौन सी रातें, हमें क्या है, बस एक मांगे वाला बरकत दे दे, अल्लाह बरकत वाले अमाल भी दे दे। और करीब जब तू देने पे आता है फिर अमल भी खुद देता है। याकूब अलैहिस्सलाम रोते रहे फिराक में, फिराक में रोते रहे, रोते रोते बिलाल अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए, और हत्ता के आंखें भी चली गईं, सफेद हो गईं। और रब जब देने पे आया फिर लफ्ज भी दिया, लफ्ज भी दिया, हाँ, और लफ्ज भी दिया फिर यूसुफ भी दिया। बोले से पता करें, बोले जब देने पे आता है तो लफ्ज भी देता है फिर तौफीक भी देता है, लफ्ज भी देता है फिर तौफीक भी देता है, फिर तौफीक की तौफीक भी देता है, फिर करने का अमल भी देता है, फिर लम्हे भी देता है, फिर साते भी देता है, फिर मौके भी देता है, फिर घड़ियां भी देता है, और जब छीनने पे आता है सबको छीन लेता है, तौफीक भी छीन लेता है, फिर नबी भी छीन लेता है, फिर घड़ियां भी छीन लेता है, फिर तौफीक, फिर कहता मैं उठना चाहता हूँ उठ नहीं सकता, फिर कहता मैं करना चाहता हूँ कर नहीं सकता, फिर कहता मैं मसल्ले पे खड़े वहीं बैठ जाता हूँ नहीं कर सकता, फिर कहता मेरे कदम उठते हैं लेकिन उठ नहीं सकते। वाला कदम भी तू उठवाता है और कदम भी तू बढ़ाता है, और कदमों में तासीर ताकत भी तू देता है, और उस ताकत के अंदर इज्जत अजमत जुर्रत भी तू देता है। वाला लफ्ज भी तू देता है, लहजे भी तू देता है, जज्बे भी तू देता है, और विज्ञान भी तू देता है, और वाला करवाता भी तू है, फिर कबूल भी तू करता है। जो यार फरीद कबूल करे, सुल्तान भी तू, सरकार भी तू, सब कुछ तू करता है। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या पढ़ा था बेटे अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए, या कसीर अल खैर या दाएम अल मारूफ। आज भी जो चीज गुम हो जाए, बंदा गुम हो जाए, इंसान गुम हो जाए, फर्द गुम हो जाए, चीज गुम हो जाए, और जो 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 रिश्ता बिछड़ जाए, आज भी उसके लिए इकसीर और कमाल की चीज है। या कसीर अल खैर, मौला तेरे पास तो खैर कसीर है, बरकत बड़ी कसीर है। या दाएम अल मारूफ, मौला तेरा तारुफ दायमी है, तू सदा कहे सदा रहेगा, मैं आज आया हूँ कल मिट जाऊंगा, तू हमेशा से है, अजल से है, अब तक रहेगा, तू सरबती जावेदानी है, मैं आर्जी हूँ, मौला मैं बेबस हूँ तो बेबस नहीं, मैं बेबस हूँ तो बेबस नहीं। ये लफ्ज भी दिए, ये लफ्ज भी दिए, और लफ्ज के साथ जज्बे भी दिए, और जज्बों के साथ कैफियतें भी दी, सब कुछ दिया रब करीम ने, सब कुछ दिया। मांगी अल्लाह से, मांगी अल्लाह से कि वाला तो अपने गैब के खजाने से मुझे अता फरमा, अल्लाह से मांगे कि वाला अपने गैब के खजाने से मुझे अता फरमा, अल्लाह से मांगे वाला मैं सारी जिंदगी मेहनत करता रहा करता रहा करता रहा, मेरी मेहनत का यही दौलत सिला मिला, क्या ये दौलत, ये जायदाद, ये चीजें मेरी नस्लों तक चलेगी, या ये खाना मैं खुद भी खा सकूंगा या पता नहीं किसी और के लिए बना रहा। बोला अब तो अपने खजाना गैब से मुझे बरकत के दरवाजे दे दे, अगर मैं दरवाजे नहीं देता है तो दर्री दे दे, एक छोटा सा हिस्सा दे दे, एक छोटा सा जर्रा दे दे। सच बताऊं, सच बताऊं, मुझे उस दिन एक बंदा कहने लगा ये निजाम कैसे चल रहा। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रगुजारी के जज्बे से कह रहा हूँ, रब ने मुझे अपने बरकत के खजानों में से एक जर्रा दे दिया है, ये उसके शुक्रगुजारी के जज्बे से कह रहा हूँ, रब ने अपने बरकत के खजानों में, रब कितने बड़ा, खजाने कितने बड़े मैं तो नहीं जानता, वो कितने ताकत और कुव्वत वाला
मैं तो नहीं जानता उसकी अजमत कितनी, मुझे क्या खबर है। उस मुझे इतना पता है वो रब है, ताकतवर है, इज्जत वाला, अजमत वाला, कुवत वाला, ताकत वाला है। जब ये चाहता है हो जाता है। उसने अपने बरकत के खजानों में से मुझे एक जर्रा अता फरमाया। अल्लाह कहीं जरा तो छीन ना लेना। जिसे देना आता है उसे लेना भी आता है, जो दे भी सकता है वो ले भी सकता है। लोगों को खबर ही नहीं है ये निजाम कैसे चल रहा। कोई क्या सोचे सोचता है, कोई क्या जहन में अपने तसव्वुराती जहन लाता है, को क्या लाता है, को क्या लाता है। अल्लाह वालों बरकत बरकत मांगे, बरकत मांगे। किन लफ्जों में बरकत है, किन बोलों में बरकत है, किन अमलों में बरकत है, किन नजरों में बरकत है, किन जज्बों में बरकत है, किन कदमों में बरकत है, किन लफ्जों में, किन सातों में, दिन के किस हिस्से में, हाँ दिन के किस हिस्से में, महीने के किस दिन में, साल के किस दिन में बरकत है। है हदीस में आता है साल के फला दिन में बरकत, हफ्ते के जुमे के दिन में बरकत, जुमे की फिर किस सात में बरकत है। मैं जब इमाम खुतबे के लिए खड़ा होता है और खुतबे के दरमियान हल एक वक्फा होता है बैठने का, दो खुतबों के दरमियान, ये बरकत की घड़ी और कबूलियत की घड़ी है। जुमे के दिन असर की नमाज के बाद बरकत और कबूलियत की घड़ी है। जब मुअज्जिन अजान कहता है अजान के बाद कबूलियत और बरकत की घड़ी है। जब मुकद्दर तकबीर कहता है और कद कामत सलाह कहता है उस वक्त बरकत और कबूलियत की घड़ी है। कौन सा नाम मेरी बरकत का है। मेरे पास एक साहब आए, मुझसे कहने लगे हालात बहुत तंग हैं। उनके मैंने हालात देखे, बेचारा रोजगार के लिए रोजी कमाता था, रोजगार के लिए रोजी कमाता था, रोजगार के लिए मेहनत करता था बेचारा, मेहनत करता था। और मैंने सोचा मैं इसको क्या बताऊं, मैं इसको क्या बताऊं, मैंने सोचा। तो एक पल में अल्लाह ने मेरे दिल में डाला, मैंने कहा हर न तो असर की नमाज के बाद, हर असर की नमाज के बाद तो ऐसा कर 70 बार आयत करीमा और 70 बार कलमा पढ़ और बाकी औकात में आयतुल कुर्सी पढ़। इंशाअल्लाह इस कबूलियत की घड़ी में रब तुझे अता फरमा देगा। इस कबूलियत की घड़ी असर की नमाज के बाद, और सारा दिन के लिए मैंने उसे एक छोटा सा लफ्ज बता दिया कि असर की नमाज के बाद 70 दफा पहला कलमा पढ़ और 70 बार आयत करीमा पढ़ और हर असर की नमाज का, और बाकी लम्हों में अपना काम भी करता रहे बेशक, और तू अगर बैठ के पढ़ ले बेहतर वरना काम भी करता रहे, लेकिन ये बैठ के पढ़ ध्यान से, तवज्जो से, यकीन से, इकान से, ये 70 दफा आयत कलमा और आयत करीमा। क्योंकि आयत करीमा में सारी नदामत है, आयत करीमा में सारा का सारा अपना कसूर है। ला इलाहा इल्ला पहले अल्लाह की वहदानियत है, अल्लाह की अजमत है, अल्लाह की पाकी है, अल्लाह की ताकत है, अल्लाह की कुदरत है। ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक, मौला तेरे कसूर है, तेरे तो कसूर है ही नहीं। लेकिन लेकिन देखे जी गुजारिश ये है, सीधी सी बात है, मेरी गाड़ी क्या, मेरी गाड़ी की वजह से आपको गाड़ी का नुकसान पहुंचा है, माफ कर दे, आपकी मेहरबानी है, मुझ पर जुर्माना लगाए, मैं देने को तैयार हूँ। गुस्से वाला एकदम में ठंडा हो जाता है, हैं? एक यह है कि नहीं, एक यह जैसी भी बात है, मेरी खता है, मेरा कसूर है। और मैंने आपको नहीं बताया था, एक बंदा था वो हर किसी को हजूर अनवर कहता था, ट्रैक्टर ट्राली चलाता था और वो बड़े बड़े जो है लकड़ियां लाद के आड़े पे लाता था और सड़क के दरमियान में उसने चलाना है, सड़क से नीचे नहीं उतारना, किसी को उसने साइड देनी ही नहीं है, और इस पे झगड़ा हो जाना है और झगड़ा पे मार कुटाइयां हो जानी है, फिर थाने में चले जाना है, थाने में जाते ही उसने कमीज उतार देना है, कहने मुझे मारो मुझे मारो भाई, बात क्या कर, नहीं मुझे मारो। ये यही कुछ है, ये आयत करीमा है, असल में वो आयत करीमा का प्रेस के लिए तर्जमा कर रहा था।
مجرم ہوں, ہوں اس قابل کہ مجھے مارو, مجھے مولا سزا دے دے, مولا میرے حلیے ہی بگاڑ دے, مجھے کتا بندر خنزیر بنا دے. تو قادر کریم ہے, تو طاقتور ہے, تو ایسا کر سکتا ہے, پر اگر معاف کر دے تیری مہربانی ہے. تو پہلے کہہ دیا انہوں نے کہ قصور سی بات ہے میرا ہے, آپ معاف کر دیں آپ کی مہربانی عظمت ہے, اگر آپ معاف نہیں کرتے تو آپ کو سزا کا حق ہے, آپ کو سزا کا حق ہے. لا الہ الا انت سبحانک. ہاں مولا یہ سارے کے سارے قصور میرے ہیں, آپ تو پاک ہیں سبحانک, آپ تو کوئی قصوروار ہیں ہی نہیں, آپ کا تو کوئی قصور, آپ کا کوئی کمی, آپ کا کوئی, مولا کیسے کہہ سکتا ہے ہی نہیں. انی میں انی مولا میں ظالم ہوں اور میں نے ظلم کیا ہے اور میں نے قصور کیا ہے اور مولا مجھ سے خطا ہوئی ہے. میں سوچنے لگا یونس علیہ السلام کو اللہ نے نبی سے کبھی غلطی نہیں ہوتی, یہ تکوینی غلطی ہیں, بعض اوقات کرائی جاتی ہیں اور کرائی کس لیے جاتی ہیں, میرے آپ کے لیے. پھر اللہ نے کرائی غلطی ان سے اور کرا کے نبی سے, غلطی بھی نہیں, اسے غلطی بھی نہیں کہہ سکتے, وہ اللہ کی طرف سے ایک امر تھا, وہ ہوا اور پھر اسے اللہ نے قرآن کا حصہ بنا دیا, آیت کریمہ قرآن کا حصہ بنا دی. میں سوچنے لگا یونس علیہ السلام کے بچے جی ہیں, اللہ ان کے بھاگ آباد رکھے, ان کی وجہ سے ہمیں یہ قرآن کا کیسا خوبصورت نظام ملا ہے جس میں پہلے اللہ کی پاکی ہے, اللہ کی طاقت ہے, اللہ کی قدرت ہے, اور اس کے بعد پھر اپنے اعتراف جرم ہے, اپنے قصور کا اعتراف ہے, جبکہ نبی قصور وار تو ہوتا ہی نہیں, نہ نبی تو معصوم ہوتا ہے. یہ میرے آپ کے لیے یہ ایک انوکھی چیز ہے. تو میں نے اس سے کہا پہلا کلمہ پڑھ 70 بار اور 70 بار آیت کریمہ پڑھ اور باقی لمحوں میں تو آیت الکرسی پڑھتا رہے, اور ہر عصر کی نماز کے بعد کر, پر جمعے کے دن کی عصر کا خاص اہتمام کیا کر. ایک بات کہوں, کبھی برکت بہت زیادہ تلاش کرنی ہو تو آج کچھ جمے, کچھ میں دن کی ساعتیں بتا رہا ہوں, کچھ ساعتیں ساعتیں ساعت کہتے ہیں, کچھ گھڑیاں کچھ لمحے وہ بتاؤں. کبھی برکت بہت زیادہ تلاش کرنی ہو اور چاہتے ہوں کہ اللہ پاک مجھے اور میری نسلوں کو برکت دے, تو ان لمحوں کو بہت زیادہ اللہ کی توفیق اور اللہ کی طاقت سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی سالوں ہو گئے ہیں, سالوں سالوں سال اللہ پاک نے مجھے شب جمعہ کے کچھ ساعتیں نصیب کی ہیں. جیسے جمعے کے دن ایک ساعت ہوتی ہے, غور سے سمجھیے گا, جمعے کے دن ایک ساعت ہوتی ہے, اور میں جمعے کے دن ایک ایسی ساعت, ایک ایسا لمحہ, ایک ایسی گھڑی, ایک ایسا وقت ہوتا ہے پانی, ایک ایسا وقت ہوتا ہے جمعے کے دن کہ اس وقت میں جو بھی مانگا جائے, جو بھی مانگا جائے اسی لمحے قبول ہوتا ہے, اسی لمحے قبول ہوتا ہے. اگر کبھی بہت زیادہ چاہت ہو نا, ہر نبی نے اللہ جل شانہ سے قبولیت, میں کتابوں کی مسند بتا رہا ہوں بار, شب جمعہ میں اللہ سے مانگا ہے. اور بتاؤں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جو آخری دعا مانگی تھی اور جو بہت زیادہ جا کے قبول ہوئی تھی, وہ شب جمعہ میں ہوئی تھی. یہ جو رات ابھی لگ چکی ہے, جس رات میں آپ بیٹھے ہیں, مغرب کے بعد رات ہوتی ہے اور اس کی فجر ہوتی ہے فجر صبح, کہ جب سورج تھوڑا سا سفیدہ ہو گیا رات گئی. اس رات میں یعقوب علیہ السلام نے اللہ پاک جل شانہ سے مانگا, اس رات کبھی یہ رات نصیب ہو جائے, یہ رات کبھی نصیب ہو جائے, اس رات کو ضائع نہ کیا کریں,
इसराफ में फैसले होते हैं रिस्क के, सेहत के, इज्जत के, बरकत के, शान शौकत के, वकार के, नस्लों की बुलंदियों के, बमशुदा की तलाशों के। रिस्क गुम हो गया हो, किसी से बेटा गुम हो गया हो, किसी से रब गुम हो गया हो, किसी से मदीने वाले का इश्क गुम हो गया हो, किसी से आलो असहाब की मोहब्बत गुम हो गई हो, किसी से अल्लाह के वली का अदब गुम हो गया हो, किसी से सेहत गुम हो गई हो, किसी से मुरादें गुम हो गई हो, और किसी से नूर गुम हो गया हो, किसी से सरूर और सकून गुम हो गया हो, और किसी से रिस्क दौलत बेटे गुम हो गए हो, कुछ चीज गुम हो गई हो, इस रात के चंद लम्हे तुझे वो बरकत दिलाएंगे, वो बरकत दिलाएंगे। क्यों? ये रात ऐसी है कि इस रात के बाद आने वाला दिन बड़ा अजीब है। जिन दिनों में एतवार की छुट्टी हुई थी, एतवार की जुमे की छुट्टी होती थी, एतवार की छुट्टी हुई, इस्लाम की छुट्टी जुमे के दिन होती है। हमारा इस्लाम का जो निजाम है उसमें छुट्टी जुमे के दिन है, लेकिन एतवार की छुट्टी में मैंने समझा कि शायद इसमें अल्लाह को कोई हिकमत है। जो होता है बस सच होता है, मेरी आपकी समझ में आए ना आए। जो मिजाज यार में है बस सच है, लुत्फ में सजन दम बदम, कहरे सजन वाह वाह, ईवी सजन वाह वाह, तो ऊवी सजन वाह वाह, बस वाह तो जो तूने कर दिया सो ठीक किया। मेरी अकल, मेरी समझ, मेरे फहम, मेरे फरासत, मेरे एहसास, मेरे इदराक आए या ना आए, इस छुट्टी पे मैंने एक मेरे अंदर एक एहसास पैदा हुआ कि वीकेंड पे बड़े अनोखे प्रोग्राम बनते हैं और बड़े खतरनाक प्रोग्राम बनते हैं और बहुत हौलनाक प्रोग्राम बनते हैं और वीकेंड पे बहुत उल्टी सीधी चीजें बिकती भी हैं और बनती भी हैं और की भी जाती हैं। मेरे हर बात के आगे बस सवालिया निशान है, मैं इसकी वजाहत नहीं करना चाह रहा। आपके चेहरे मुझे बता रहे कि मेरी बात के पहलुओं को आप समझ चुके हैं। अगर इस वीकेंड पे जिस रात में शबे जुमा है, जिस रात में शबे जुमा है, इस शबे जुमा में अगर कोई प्रोग्राम ऐसा बन गया जिसमें पीने पिलाने का, खाने खिलाने का और बदकारी का और नाफरमानी का और अल्लाह की से दूर होने का और मदीने वाले की नाराजगी का बन गया, जबकि रात बनी किसी और मकसद के लिए है, देने के लिए, अताओं के लिए, अर्शे आसमान जमीन पे, जमीन के आसमान जमीन पे अर्शे उतर कर मेरा रब यहाँ, और कहता है कोई मांगने वाला। इसी रात पे जिस रात पे आज आप बैठे हैं, और अपने से अगर कोई परदेसी है तो उसको मुबारक हो, परदेसी की रात हो, सुने मेरे खुशखबरी सुना रहा हूँ। तो टुर जो आई मेको नी था दी, मेरे दर तो आती खाली वन, ये कुछ नहीं प्याते को क्या देवा, ये साहिन यार संभाली वन, मेको हॉल न रहे जो रोंदा गे, जरी खिलती शकल दिखा ली वन, मतरा इस पवी रा सजन, मेरे खून दीवा बाली वन। ये आज मैं एक चीज बताऊं, अगर आप में कोई परदेसी बैठा है जो दूसरे मुल्कों दूसरे शहरों से आया है और दुनिया आती है, परदेसी हो और शबे जुमा हो, अल्लाह अकबर, परदेसी के तो फर्ज भी आधे हो जाते हैं, परदेसी की तो सुन्नतें भी नफिल बन जाते हैं, पहले उसकी मर्जी, परदेसी के तो फर्ज भी आधे हो जाते हैं, उसके चार रकात ईशा के तो हो जाते हैं, उसकी जुहर दो, उसकी असर दो। परदेसी के साथ तो करीम की रियायत है, और परदेसी से मुराद वो परदेसी नहीं जो अल्लाह की राहों में निकला हो, जो तिजारत के लिए निकला हो, बिजनेस के लिए निकला हो, फिर अल्लाह कहता है परदेसी है जा, ये रियायत तेरे साथ भी है। शबे जुमा में हो और परदेसी हो, सुनो परदेसी हो, दूर दूर से तस्बीह खाने की तमन्नाएं लेके आए हो, सुन है दरे यार पे बड़ी धूम है, सुन है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहाँ आशिकों का हुजूम है, सुन है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहाँ आशिकों का हुजूम है। मैं परदेशियों को बता रहा हूँ, और जो लाहौर के घर छोड़ के आए हैं वो भी सफर तय करके आए हैं, सुनो परदेशी हो और शबे जुमा हो और फिर अल्लाह से मांगना हो, और वह फरिश्ते हलचल मच जाती है, मौला परदेसी है और शबे जुमा है
और कुछ में मोह रहा है और इसकी झोलियां नहीं भरी, इसको मिला नहीं। जैसे एक दफा कलमा पढ़े ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं जब बंदा पढ़ता है, हदीस में आता है, मफहूम है, जब बंदा कोई ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, अल्लाह के अर्श के सामने नूर का एक सुतून है, वो हरकत में आता है। मेरा अल्लाह कहता है रुक जा, कहता है मौला कैसे रुकूं, जमीन पे तेरे एक बंदे ने कलमा पढ़ा, उसकी बख्शिश नहीं हुई। मेरा अल्लाह कहता है अच्छा बख्शिश मैंने कर दी, तू रुक जाओ। वाह मौला तेरी रहमत। एक दो बंदा कलमा पढ़ता है, फिर पढ़ ले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आज नौचंदी है, आज ये कलमा जिक्र पता नहीं कितने लाखों में पढ़ा जाएगा, कितने बेशुमार लोग बैठे हैं और नेट पे पूरी दुनिया लाइव साथ पढ़ेगी, तो पता नहीं कितना लाखों करोड़ों पढ़ा जाएगा, वो अल्लाह की इल्म में है। और एक दफा पढ़ने से तो ये मिले, एक दफा पढ़ने से तो ये मिले कि अर्श नूर का एक सुतून और नूर का सुतून आए हरकत में, और तेरे अरब अल्लाह कहे ठहर जा, ये अल्लाह कहा कैसे ठहरूं, तेरे एक बंदे ने जमीन पे तेरा नाम लिया और कलमा पढ़ा और उसकी बख्शिश नहीं हुई। जब परदेशी मुसाफिर गौर से सुने, जब परदेशी मुसाफिर और हो शबे जुमा, जैसे आज शबे जुमा है, जुमे की रात है, शबे जुमा हो, परदेशी हो मुसाफिर हो, और फिर अल्लाह के सामने मांगे और मैं फरिश्तों में कह रहा हूं, फरिश्तों में कह रहा हूं, मौला परदेशी मुसाफिर है, इसकी भोलियां नहीं भरी, मेरे अल्लाह कह रहा है, अल्लाह कहता है फरिश्तों ठहर जाओ, सबर करो, मैं इसको दूंगा, या इस दुनिया में या आखरत में, या इस दुनिया में या आखरत में, या इस दुनिया में या आखरत में, मैं ना दूं यह मेरी रहमत गवारा ही नहीं करती हूँ। आप परदेशी मुसाफिर बैठे हैं, खुशकिस्मत हैं जो आज तक दस में आए हैं और अल्लाह के सामने शबे जुमा में बैठे हैं, और शबे जुमा की सात को खैर की सात मान लो, जिसको रिस्क मिला है इस रात में मिला है, जिसको विलायत मिली है इसी रात में मिली है, विलायत विलायत। मैंने बेशुमार अल्लाह वालों के तस्करे पढ़े हैं, बेशुमार अल्लाह वालों के तस्करे पढ़े हैं, वलियों के कुतुबों के, अब्दालों के, गौसों के, कलंदरों के, नकीबों के, नजीबों के, अबरारों के वाकयात पढ़े हैं, और कुछ अल्लाह वालों की कदमों की जूतियां सीधी की हैं मैंने, और अपने मुर्शिद वली कामिल हजरत ख्वाजा सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला हजरत रहमतुल्लाह अलैह की जूतियां सीधी की, उसके चेहरे का दीदार किया, आज भी हालात में मुझे अल्हम्दुलिल्लाह होता, मैंने ऐसे अल्लाह वालों की जिंदगी का दीदार किया है, मैंने उनके कदमों में मैंने देखा है जिसको हिदायत मिली है। मैं वली नहीं हूँ, मैं आपको वाजे बता रहा हूँ, मैं एक छोटा सा पूरियां बांधने वाला एक हकीम हूँ, वलियों का खादिम हूँ, वलियों का गुलाम हूँ, मैं खुद वली नहीं हूँ, लेकिन मैंने देखा है। एक बार मेरे शेख ने मुझे फरमाया कि उनके शेख ने उन्हें फरमाया था कि अब्दुल्ला अगर विलायत पानी है कभी शरे जुमा को जाया न कर बैठना, और फरमाया मुझे अल्लाह ने अपना कर्म दिया पर दिया शरे जुमा की वजह से। क्यों? फरमाया इस रात में एक खास साथ होती है जिसमें बरकत और रहमत होती है और बेकार होती है। वो रात ही कैसी होगी जब अल्लाह जल्ला शानहू अपनी रहमत की तजल्ली को पहले आश पे ले आए, पहले आसमान पे ले आए और जमीन से बहुत करीब होके, मेरा रब कहे कोई मांगने वाला जिसको दिया जाए, कोई दौलत रिस्क चाहने वाला अता किया जाए, कोई मुझे चाहने वाला मैं मिल जाऊँ, कोई मेरे हबीब का इश्क चाहने वाला, कोई आलो असहाब की मोहब्बत चाहने वाला। आवाजें लग रही हो, सदाएं बुलंद हो रही हो, हर तरफ आवाजें लग रही हो, और बंदा थोड़ा सा चाहे और रब फौरन दे दे, रब की तो खुद चाहत यही है कि आप मांग मैं इंतजार में हूँ, रब की तो खुद चाहत यही है आप मांग मेरी मोहब्बत मुंतजर है, रब की खुद चाहत यही है आप मुझे मांग मैं मिलूं, मेरे हबीब को मांग वो मिले, मेरे साहबा को मांग वो मिले, अहले बैत को मांग वो मिले, मेरे दोस्तों को मांग वो मिले, मेरा मेरे खजानों का रिस्क मांग दू, मेरे खजानों की सेहत मांग दू, मेरे खजानों की शिफा मांग दू, मेरी अता मांग दू, मदीने वाले की वफा मांग दू,
میرے مدینے والوں کی ادائیں وفائیں شفائیں جو مانگے دوں. وہ تو خود انتظار میں ہے, وہ تو خود آوازیں لگا رہا, آم مانگ میں تجھے دوں. اب پردیسی ہیں, اگر رات کو واپسی کا سفر بھی کریں, اپنی منزل پہ جائیں یا رات یہاں رہیں, سفر بھی کہیں تو پردیسی ہیں, اور مسافر پردیسی سفر بھی کے دوران بھی اللہ سے مانگتا چلا جائے, ایک کام کر لیا کریں, سفر کے دوران کوشش کر لیا کریں باوضو ہوں. وضو نہیں ٹھہرتا تو تھوڑا سا وضو کر کے چل پڑا کریں, اور جب کسی سیٹ پہ سفر پہ سواری پہ بیٹھا کریں وہیں دو نسل پڑھ لیا کریں. کہ سیٹ پہ سفر پہ سواری پہ دو نسل پڑھ سکتے ہیں. فرض نماز کے لیے نماز فرض کے 13 فرض ہیں, نماز کے 13 فرض ہیں, اس کے لیے تو فرائض ہیں. نسل سیٹ پہ پڑھ سکتے ہیں, جہاز کی سیٹ ہے, گاڑی کی سیٹ ہے, اور جو ہے کار کی ہے, بس کی, ویگن کی, جو بھی, وہی نسل پڑھ لیں, اور وہی نسل پڑھ کے لمبی رکعت پڑھے. بیٹھے تو ویسے ہی ہیں, بس تو چل رہی, کوچ چل رہی, ٹرین چل رہی, جہاز چل رہا, وہ لمبی نسل پڑھیں, یا جتنی میسر ہو اس میں لمبی رکعت, اس میں لمبی قرأت, جتنی بھی. آپ کو کوئی صورت نہیں آتی, جتنے قرآن ضعیف ہے کل نہ آتی ہے, اسی کو بار بار دہرانا شروع کر دیں. 100 دفعہ پڑھ لیں, 200 دفعہ پڑھ لیں, 300 دفعہ پڑھ لیں, 50-40 دفعہ جتنا ہو سکے اسے پڑھیں. اگر وضو ہے تو اس کو دو نفل پڑھ لیا کریں, اور تہجد کی نیت کر لیا کریں, چاہے تہجد کا وقت نہیں ہے. اور بتاؤں, عشاء کی نماز کے بعد تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے. عشاء کی نماز کے بعد تہجد کا وقت خود شروع ہو جاتا ہے, یہ سارا تہجد کا وقت ہے. ہاں, سب سے اولا, سب سے اعلیٰ, سب سے افضل, سب سے سپریم جو وقت ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نماز فجر سے پہلے کی تقریباً 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے پہلے کا وقت, سحری سے پہلے کا وقت. وہ سب سے اعلیٰ وقت ہوتا ہے. کیوں؟ اس وقت ساری رات جس کو نیند نہ آئے, ٹانگے مارے, سر مارے, اس وقت اس کی آنکھ لگ جاتی ہے, اور اس وقت بھی اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے, میرے رب کو یہ عطا بڑی پسند ہے, اب نیند کا وقت ہے, اب غنوت کی کا وقت ہے, اب یہ لمحے ہیں, اور اب جو ہے میرا بچہ میرے پاس لوٹ آیا ہے, اور میری مناجات میں اور میری بات میں لگ گیا ہے. میرے بندوں, جب سارے سو گئے, یہ ایک جاگ رہا, اس جاگنے والے کو خالی میں بس نہ کرو. کچھ قبولیت کی گھڑیاں ہیں, شب جمعہ ہمیشہ قبولیت کی گھڑی ہے. شب جمعہ میں رزق مانگنا ہے, ملتا ہے, ولایت مانگنی ہے, ملتی ہے, کامیابی, دولت, رزق, کسی بھی چیز کی کامیابی ملتی ہے. شب جمعہ کے کسی لمحے کو ضائع نہ کیا کریں, دو نفل پڑھ لیا کریں. اللہ والے, دو نفل کا نہیں موقع, دعا تو مانگ لیں. ارے دعا ہاتھ اٹھانے کا موقع نہیں, اس دل کو رب کی طرف متوجہ کر دیں. اٹھ بولیا چل یار بنائیے, نہ تو بازی لائے گئے کتے, تائیں تو اتے, در سائیں دا مول نہ چھوڑے توڑے, مارو 100 جوتے, تائیں تو اتے. رات لمبی لمبی رات ہوتی ہے, اور کتے بھی اس کی مناجات میں وہ کہتا ہے لگ جاتے ہیں. ہم کتوں سے نیچے تو نہ جائیں کہ رات پہ جاگ کے کتے ہم راتوں کو سو جائیں. بولے آپ کو ستا تیرا رب جاگتا, تیری اچھیاں نال پریز ہے. ہاں, اچھیاں نال, اچ والے مرشد اچ کے تھے نا, تیری اچھیاں نال پریز تھے, تو اچا, میں اچا, میری ذات اچی, تسی بچ اچا دے رہندے, تے میں کسوری, تے میری ذات کسوری, تے اسی بچ کسور دے رہندے. ایک جگہ یہ بھی کہا تھا جو آج میں نے عرض کیا ہے. اٹھ بولیا چل یار بنائیے, تو ستا تیرا سب جاگتا, تیری اچیاں نال پریت ہے. یہ سب جگہ کی گھڑی ذہن کیجیے گا. ہر نبی اٹھا کے دیکھے کتابیں, نبوت کو شب جمعہ سے پسندی کی تھی, پیار تھا. نبوت رب کا انتخاب ہوتا ہے, نبوت عبادتوں سے نہیں ملتی ہے, رب کا انتخاب ہے. لیکن ہر نبی نے شب جمعہ سے پیار کیا ہے. ہر صحابہ اہل بیت کے ہر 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 ہر
अल्लाह के नेक बंदे ने शब जुमा से प्यार किया है और तलाश की है, शब जुमा के मतलाशी रहे हैं, शब जुमा के मुंतजर रहे हैं, शब जुमा का इंतजार किया है। इसमें बरकत है, सारे हफ्ते में हरकत है, सुन लो सारे हफ्ते में हरकत है, शब जुमा और जुमे में बरकत है, सारे साल में हरकत है, रमजान और रमजान की घड़ियों में बरकत है, फिर सारे लम्हों में हरकत है, फिर जुमे में बरकत है, फिर जुमे के सारे लम्हों में असर के बाद बरकत की घड़ियां शुरू होती हैं। तलाश करें कौन से लम्हे में बरकत, कौन सी सांस में बरकत, कौन से हर पल में बरकत, हर कदम में बरकत। अल्लाह मुझे आपको बरकत दे दे, अल्लाह मेरी नस्लों को बरकत दे दे, अल्लाह इस वतन को बरकत दे, सारी कौम को बरकत दे, सारे आलम को बरकत दे, उम्मत के हर फर्द को बरकत दे। हाय अल्लाह करे बरकत की अजमत तेरे मेरे दिल में उतर जाए। अगर अजमत उतरेगी फिर बरकत का मतलाशी बनेगा, अजमत उतरेगी फिर बरकत का चाहने वाला बनेगा, अजमत उतरेगी फिर बरकत वाले आमाल को तलाश करेगा, अजमत उतरेगी फिर कुरान पाक की आयतों से सूरतों से काम बन जाएंगे, अजमत उतरेगी फिर कुरान के हर्फों से जिंदगी के दिन रात बदल जाएंगे। अल्लाह वालों सच बताता हूँ, अगर किसी फकीर की अजमत होगी फिर मिलेगा, वली की अजमत होगी फिर मिलेगा, नबी की अजमत होगी फिर मिलेगा। एक बंदा कहने लगा कि मैं 47 से पहले गाय खरीदी किसी गांव से, शाम को उसका सौदा हुआ, उसको लेके चला, दिन ढले रात पड़ गई। एक जानने वाला सिख था, उसके घर दरवाजा खटखटाया, वो घर में नहीं था। मैंने उसे बताया, उसकी बीवी जानती थी, नहायत मुफलस गरीब लोग, कि मैं ऐसे ऐसे यहाँ रात गुजारना चाहता हूँ, सुबह अपना सफर करूंगा। तो उसने कहा गाय आप बाहर बांध दें। बाहर बांधी तो उस वक्त मगरब का वक्त हो गया था, तो मगरब के वक्त में कहने लगा कि बीवी मुझे नमाज पढ़नी है तो मुझे कोई कपड़ा दे दें। उसने एक सफेद चादर धुली हुई दी और मैं बिछा के एक कोने में पढ़ने लगा तो कहा ना यहाँ ना पढ़े, हमारा जो ऊपर वाला कमरा है हम वहाँ पढ़े, आपके पढ़ने से हमें फायदा होगा। उसने बरकत नहीं कही, कहा फायदा होगा। मैंने पूछा नमाज के बाद, उसका शोहर भी आ गया, उसने बड़ा खुश हुआ, मेरा दोस्त आ गया। मैंने पूछा कि तेरी बीवी ने ऐसे ऐसे किया कि क्या फायदा हुआ, तो उसकी बीवी कहने लगी हम गरीब हैं, गाय दौड़ते हैं, पाँव मारती है, दूध भी गिरा देती, दूध भी थोड़ा, गल्ला पूरा नहीं होता, रिस्क पूरा नहीं होता, गुर्बत तंदस्ती सफेद पोशी बहुत ज्यादा, हमने ऊपर वाला कमरा किराए पे दे दिया एक मुसलमान को, वो कुछ ऐसा वहाँ रहा और उसके बाद वो खाली करके चला गया। ऊपर में गई तो कोई काट कबाड़ा कोई चीजें पड़ी थी, देखा कि ऊपर एक किताब है, उसके ऊपर गिलाफ लिपटा हुआ है, वो पढ़ा, उसके ऊपर कुछ डस्ट थी, हल्की धूल थी, मैंने उसको अपने दुपट्टे से झाड़ा और एक एहसास हुआ कि कोई चीज है ऐसी, उसको मैंने खोल के देखा तो मुझे समझ न आई और एहसास हुआ कि मुसलमानों की कोई मुकद्दस किताब है। मैंने आके रखा तो शोहर आया, उसको दिखाया, चल वो हो ये तो मुस्लिमों का कुरान है, मुसलमानों का कुरान है, इसको ऊपर रख दे, बड़ी इसमें बड़ी जो है बरकत होती है। उसने उठा के ऊपर रख दिया, कहा जब से मैंने उसको झाड़ा, उसकी इज्जत की, मेरी गाय ने जो दूध देने में तकलीफ देती थी, टांगे मारती थी, वो छोड़ दिया, दूध दुगना हो गया, गल्ला बढ़ना शुरू हो गया, पहले मियां बीवी के हर वक्त झगड़े रहते थे वो खत्म हो गए, बच्चों में मेरे जो है प्यार शुरू हो गया, घर में रोटी पूरी होनी थी वो नहीं होती थी, वो पूरी होना शुरू हो गई। मैंने महसूस किया ये क्या अजीब किताब है, अब मैं रोज उठती हूँ, उसको उठ के चूमती हूँ, उसको झाड़ती हूँ, पढ़ सकती नहीं मैं, फिर उसको ऊपर रख देती हूँ, बस मैं उसकी यही खिदमत करती हूँ, इसी खिदमत की बरकत से मुझे ये मिला। आज तूने कहा मैंने नमाज पढ़नी है, मैंने सुना था कि नमाज में यही कुरान पढ़ा जाता है, नमाज में यही कुरान, जिसकी मैं सेवा करती हूँ, कदर करती हूँ, इज्जत करती हूँ, अदब करती हूँ, एहतराम करती हूँ,
नमाज में यही कुरान पढ़ा जाता है। और मैं कि बस मैंने कहा कि मैंने नमाज में यही कुरान पढ़ता है तो अपने उस कमरे में पढ़ाऊं ताकि फिर मेरे घर में और बरकत हो जाए और मेरी गाय के दूध में, मेरे गल्ले में, मेरे अनाज में, मेरे राशन में। बस मैंने इसलिए कहा था। सच पूछें, अगर कदर हो जाए, अजमत हो जाए किसी अल्लाह के वली की या अल्लाह की किताब की, वो काफिर के दिल में हो जाए तो रब उसको अता कर दे, और अगर मुसलमान के दिल में ना हो तो वो बदकिस्मत इंसान है। इस रात की कदर करें। फिर बात मेरी वही आती है, हरकत बहुत हो रही पर बरकत नहीं है। क्यों बरकत के मुतलाशी नहीं बने? बरकत के मुतलाशी नहीं बने, बरकत के मुतलाशी नहीं बने, बरकत के मुतलाशी। इस रात में बरकत है। आज के जो दस में आते हैं ना जुमे रात को, ये शबे जुमा की इंतहाई पीक घड़ियां आप यहाँ गुजार के जाते हैं, फिर यहाँ नमाज पढ़ के जाते हैं, और बताऊं शबे जुमा में दुआ मांग के जाते हैं आप। और आज जो दुआ हो रही है शबे जुमा की, आज जो जिक्र हो रहा है शबे जुमा का, ये खुशकिस्मत है आने वालों, मुबारक हो। फिर कहता हूँ मुबारक हो, फिर अर्ज कर रहा हूँ मुबारक हो। ये मैं अपने तौर पे आपकी तसल्लियों के लिए नहीं कह रहा, ये शबे जुमा की बरकत है जो मुसलसल हदीसों में है, किताबों में है, औराक में है, सीनों में है, विलायत में है, कुतबियत अब्दालियत में है। ये शबे जुमा की बरकत है जो बरकत के चाहने वाले को मिलती है, बरकत के मुतलाशी को मिलती है, और बरकत के ढूंढने वाले को मिलती है। ये बरकत है। आज की रात में बड़ी बरकत है, आज की रात में बहुत तासीर है। आप कुछ नहीं कर सकते, रात को नहीं उठ सकते, तो सुन ले मेरी एक बात को, गौर से सुनिएगा। ये जो लम्हे आप गुजार रहे हैं ना, इशा की नमाज फर्ज जमात से पढ़ लें, उसके बाद बकिया नमाज पढ़ लें, और बकिया नमाज के बाद ये दुआ मांग रहे हैं, ये जिक्र में शामिल हो रहे हैं, ये जो दुआ मांग रहे हैं, ये जो नमाज पढ़ रहे हैं, ये जो जिक्र में शामिल हो रहे हैं, सारी रात आप जाके सो जाए और उठ के सुबह फजर पढ़ लें, सारी रात की इबादत विरायत और आला कमाल का आपको वो फैजान और वो बरकतें वो सवाब मिलेगा जो किसी और जगह नहीं मिल सकता। किसी ने पूछा शबे जुमा की नमाज की तासीर क्या है? पर मैं अगर तुझे कोई रात तुझे काबा के अंदर मिल जाए और एक पल ना सोए, एक लम्हा अल्लाह के सामने वासिल न हो, और एक पल भी अल्लाह की इस याद से तुझे दूरी न हो, और वो तुझे रात काबा के अंदर मिल जाए, फरमाया वो रात काबा के जो अंदर की रात है, ये शबे जुमा उस रात से फिर भी बेहतर है। या कहा अगर तू बेहतर नहीं कहता तो उसी के बराबर है। काबा के अंदर रात गुजारे, कितना खुशकिस्मत होगा जिसको काबा के अंदर रात मिले। और ये शबे जुमा आपको हर जगह मिलती है, दुनिया के जिस कोने में कोई मेरे पैगाम को, मेरी आवाज को सुन रहा, उसको शबे जुमा का पैगाम और शबे जुमा हर किसी को मिलती है। ये बरकत है। और फिर कल जुमा आ रहा, जुमा नमाज पढ़िए, और जुमा नमाज के बाद मैंने एक लफ्ज अभी आपको एक बात कह के गया हूँ, मैंने एक बात कह के गया हूँ कि एक अमल मैंने आपको बताया था जिस अमल की तासीर में ये बात भी थी, जो ये अमल करेगा उसकी बरकत में मदद मिलेगी, उसकी यानी उसकी बरकत में बरकत होगी। याद है वो अमल? हाँ, ये बरकत वाले अमल हैं, इनको कैसे चले जाए, इनको कैसे चले जाए, ये बरकत वाले अमल हैं, इनको कैसे चले जाए। मैंने एक अमल बताया था आपको, एक अमल बताया था आपको, याद होगा अपने एक दर्श में, एक अमल बताया था अपने दर्श में, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्यारत का। और उस अमल के बाद बेशुमार लोगों को ज्यारत हुई। वो अमल ऐसा बरकत वाला है कि मेरे मदीने वाले का बरकत वाला चेहरा और बरकत वाला मुखड़ा नजर आ जाता। वो अमल ऐसा बरकत वाला है। मैंने अर्ज किया था कि दो रकात नमाज नफिल नमाज ईशा के बाद पढ़े। ये मैं खत पढ़ रहा हूँ, मैं वो उस खत को सुना रहा हूँ।
دو رکعت نماز نفل عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں جس میں 11 مرتبہ آیت الکرسی اور 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے. یاد ہے پہلی رکعت میں کیا پڑھنی ہے؟ آپ کو یہ عمل یاد ہے؟ کسی کو پہلے سنا ہے؟ کسی نے سنا؟ جس نے سنا وہ بتائے، کوئی ایک بتا دے. ہاں یہ تو میں نے ابھی بتایا، آپ نے صرف سن کے سن لیا. کہاں پڑھتے ہیں؟ اچھا پڑھتے ہیں، یہ عمل یہی ہے، عمل یہی ہے. میں عمل پوچھ رہا ہوں ابھی، اور بات ٹھیک ہے، عمل بتا رہا ہوں. پہلی رکعت میں کیا پڑھنا ہے؟ سورۃ فاتحہ کے بعد کیا پڑھنا ہے؟ 11 بار آیت الکرسی. کوئی مشکل ہے؟ 10 منٹ لگ جائیں گے، 11 منٹ لگ جائیں گے. اور دوسری رکعت میں کیا پڑھنا ہے؟ 11 بار سورۃ اخلاص. بس یہ عمل ہے. دو رکعت نماز نفل پڑھیں عشاء کی نماز کے بعد، 11 مرتبہ پہلی رکعت میں آیت الکرسی اور دوسری رکعت میں سورۃ اخلاص، اور اس کے بعد ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، اور پھر درود پاک پڑھتے پڑھتے سو جائیں. کہنے لگے میں نے عمل کیا، پہلی رات تو نہیں، تیسری رات کو خان میں اللہ جل شانہ نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت نصیب کی. ایک بہت بڑے جلیل قدر بزرگ بیٹھے ہیں، وہ میری طرف دیکھتے ہیں. فرمانے لگے کہ آپ نے حضور کی زیارت کرنی ہے؟ جی میں نے زیارت کرنی ہے. جس نے یہ عمل کیا، خوابی کی بات کر رہا ہوں، کہ آپ نے حضور کی زیارت کرنی ہے؟ کہ جی میں نے زیارت کرنی ہے. فرمایا کہتے ہیں اچھا وہ دیکھو، وہاں کا چادر اوڑھ کے نا وہ چارپائی پہ لیٹے ہیں. کہنے لگے کہ میں نے جب قریب گیا اور جا کے دیکھا تو چارپائی پہ میرے آقا چادر، اور میں نے کپڑا ہٹایا تو پھر عجیب بات دیکھی. آہا سبحان اللہ. تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ذرا کلمہ سن لیجیے. اگر میں نے پڑھا لا الہ الا اللہ، یہاں تک میں نے پڑھا، آگے پھر اس کلمے کو پورا کیا خود آقا نے اور فرمایا محمد الرسول اللہ، محمد ال. یہ زیارت ہوئی. پھر میں نے پھر کلمہ پڑھا، پھر پہلا کلمے کا پہلا حصہ میں نے پڑھا اور دوسرا حصہ میرے آقا نے پھر دہرایا. کچھ زیارت، کچھ غیب کے خزانے سے برکتوں والے لمحات اور برکتوں والی چیزیں لے لیں. کچھ غیب کا نظام اپنے قریب کر لیں، غیبی نظام. یہ شب جمعہ ہے نا، آج تک ہم اس شب جمعہ کو سمجھے ہی نہیں ہیں کہ شب جمعہ میں ہے کیا، نہیں سمجھا. یقین جانیے اگر شب جمعہ کی قدردانی آپ کو نصیب ہو جائے، مجھے نصیب ہو جائے، اس رات کو کبھی ضائع نہ کریں. میں نہیں کہتا ساری رات جاگیں، ایسا نہ ہو کہ ساری رات جاگیں اور صبح جہاں کام کے لیے جانا ہے اور جس کام کی ہم مزدوری لیتے ہیں اس کام میں کوتاہی ہو گئی تو رزق مشکوک ہو جائے گا. اگر آپ جاگ سکتے ہیں تو جاگ لیں، لیکن جاگ کا کچھ تھوڑا سا حصہ جاگ لیں، تنگلوں میں جاگ لیں. اور نہیں جاگ سکتے، یہ جو درس میں آتے ہیں، یہ آپ اس وقت شب جمعہ میں بیٹھے ہیں، ابھی بیٹھ کے جو دعا مانگے گے شب جمعہ میں، ابھی بیٹھ کے جو اسم اعظم کا نوچندی ہے آج ہمارے سلسلہ قادری حجویری کا ذکر کریں گے شب جمعہ میں، اور آج جو ابھی دعا ہوگی اور جس میں جھولیاں انشاءاللہ بھریں گی، یہ شب جمعہ میں. میں لاہور والوں سے ایک بات عرض کروں گا، خوش قسمت ہو یہ پردیسی آ کے تمہاری دعاؤں میں برکتیں ڈلوا دیتے ہیں. لاہور سے باہر والے کتنے بیٹھے ہیں، ہاتھ کھڑا کریں. لو بھائی ہاتھ دیکھیں ذرا. واہ مولا، واہ
वाह इतने हाथ, ये तो मेरे हाल में मुझे नजर आए, और हालों में जो बैठे हैं उनके तो हाल का अल्लाह ही हाल जाने। ये तो मेरे हाल का पता है, मुझे हाल मैंने देख लिया, दूसरे हालों का तो हाल अल्लाह ही जाने उनका हाल क्या है। कितनी माशाल्लाह खवातीन आती हैं, फ्लोर के फ्लोर हमारे भरे होते हैं बिल्डिंग के, कितनी अल्लाह की बंदियां कहां कहां से आती हैं, और पता नहीं अल्लाह ने कोई जिन्नाती भेज दी हो परदेशी, हम तो नहीं देखते न हम दावा करते हैं। अरे कितने अल्लाह पाक ने अगर बंदे जिन्नात के अगर अल्लाह ने भेज दिए हो, लाखों से ज्यादा जिन्नात, वो परदेशी हो, उनकी दुआएं हो, पता नहीं कोई ऐसा जिन हो जो 100 साल की उम्र का हो, 200 साल की, 500, 1000 साल की उम्र का, अल्लाह चाहे तो ऐसी उम्रें कर दे जिन्नात की, वैसी उम्रें बड़ी होती है अल्लाह के अमल से, और उसने पता नहीं कितना जिक्र किया हो, कितनी तस्बीह की हो, कितना अरबों खरबों दुरूद पाक और कलमा पढ़ा हो, और उसने कितनी इबादतें की हो, वो तो करीम है, वही जाने, उसका निजाम जाने। लेकिन मैं लाहौर वालों से कहूंगा, खुशकिस्मत हो, सही बात है। एक बात कहूं, मैं जा रहा था अपनी गाड़ी पे, रावी के पुल पे गाना लगा हुआ था रश रावी के पुल पे, और पता नहीं कि उसका रिक्शा था ना, ये चेंची रिक्शा होता है, छोटा रिक्शा, इसमें एक गाना लगा हुआ था, मैं गाड़ी में बैठा हुआ था, मैं जा रहा था अपने दरूद महल, रश था, गाड़ी तेज नहीं चल रही थी, तो मुझे क्योंकि रावी के पुल से गुजरना होता है, उसमें एक बोल थे बस, आगे तो मुझे पता नहीं क्या है, लेकिन वो बोल ऐसे थे कि बस यकीन जानिए मेरी हिचकी बन गए। एक बात कहूं, जो दिल में जो चीज हो वो मौसीकार के मुंह से निकले, गुलकार के मुंह से निकले, वो दिल में बंदा अपने ही दिल में वो चीज ढल जाती है, वैसी ढल जाती है जो दिल में हो। उल्फत में बराबर है वफा हो या जफा हो, उल्फत में बराबर है, गौर से सुनना, उल्फत में बराबर है वफा हो या जफा हो, हर चीज में लज्जत है अगर दिल में मजा हो, हर चीज में लज्जत है अगर, हर चीज में लज्जत है अगर, हाँ कहा ये कड़वी है मैं नहीं खाता, और मलेरिया से तेरा मुंह कड़वा हो गया, ये तो चीज मीठी है, क्या मेरा दिल नहीं चाह रहा, आपने महसूस नहीं किया भाई, तेरा दिल खाएगा तो मेदा खाएगा, मुंह खाएगा, चीज दिल में जाती है मेदे में जाती है, हैं? कह रहा मेरा दिल नहीं कर रहा, ना कहने लगी आप इसे कहें रिश्ता कर ले, कर ले, मैंने कहा भाई कर ले, माँ कह रही कि मेरा दिल नहीं चाहता, उसको देखने को मेरा दिल नहीं चाहता, दिल नहीं चाहता, अरे हाँ क्या बताऊं, दिले जिंदा तू न मर जाना, दिले जिंदा तू न मर जाना, कि जिंदगी ताबीर है तेरे जीने से, दिले जिंदा तू न मर जाना, वो दिल में जो चीज होती है वो अंदर आती है, कहते दिल नहीं लगता, दिल नहीं करता, इसलिए तो मैं कह रहा था वाला दिल तेरे कब्जे में, सोच है तेरे कब्जे में, जब यू देने पे आता है दिल भी करने लग जाता है, बोल भी मिल जाते हैं, जज्बे भी मिल जाते हैं, लफ्ज भी मिल जाते हैं, तौफीक भी मिल जाती है, और जब तो छीनने पे आता है सब कुछ छीन जाता है, फिर कहता है करीब होता हूँ दिल नहीं करता। मैं मस्जिद नबी शरीफ में बैठा था, रोजा अकर के सामने गुप्ते के हिजरा का व्यू था, बिल्कुल करीब बैठा था, एक साहब मेरे पास आए, वह है पाकिस्तान के मदीना मुनव्वरा में 35-38 साल से रहते हैं, मुझसे बार बार कहें चले आप मेरा खाना खाएं, मैं कि मैं यहाँ बैठा हूँ छोड़ दे, फिर मैं उससे बातें करके हट के फिर मैं दुरूद पाक पढ़ रहा था, एक लकद जाकुम रसूल सूरह तौबा की आखिरी दो आयत पढ़ रहा था, वो फिर कहे, मैंने कहा मेरा दिल नहीं लगता, मेरा दिल यहाँ लगता है, तू जा, मेरा दिल नहीं लगता, मेरा दिल नहीं लगता। मैंने कहा दुबई में ना मेरे तू टिकट जो कराना वो एक दिन की हो, मैं जाऊं ऐसे 10 दे के आ जाऊं। कहने लगे जी दुबई में तो लोग आते हैं सैर सपाटे करते हैं, वैसे भी दुबई का फलां बड़ा अमीर जो है वो कहने लगे हकीम साहब आएंगे, हम उनको वो दिखाएंगे। मैं मेरा दिल नहीं लगता, पिछले दफा भी गया था तो मैंने उसको कहा कि
मुझे तो टेंशन हो गई बहुत ज्यादा, मेरा दिल नहीं लगता। मैंने कहा चलो दो दिन की करा देना। कहने लगे जी आपकी हमने एमरिट की बिजनेस क्लास की सीट कराई है, यूं बटन दबाएं एक बेड बन जाएगा, आप उसमें सुकून से सो जाएंगे। यूं बटन दबाएंगे एमरिट की बिजनेस और यूं एक बेड बन जाएगा। मैं सो के आया हूँ, पहले भी सो के आया हूँ। ऐसे बटन दबाया सो के आ गया। एक माई आ गई, एक हाथ में शराब एक हाथ हाँ भाई कौन चलेगा, इमाम का सौदा या दुकान का सौदा? हकीम तारिक बता। मेरे साथ कोई मशहूर अदाकारा थी, मैं नाम नहीं लेता, मेरी साथ वाली सीट पे, उसने थोड़ा सा वो ले लिया कोई जैम जाम। अच्छा जाम लेके वो, मैं तो ब्लैंकेट लेके सो गया, वो माई भी सो गई। थोड़ी देर में जो यूं उसका हाथ लगा और वो जाम उड़ा और मेरे ऊपर गिरा। वो तो शुक्र है चादर थी, वो चादर की वजह से नीचे गिरा, कपड़े नापाक नहीं हुए। तो मेरा दिल नहीं चाहा, जहां और जिंदगी की मजबूरियां वहां दुबई के लिए दिल नहीं चाहा। सीटें आई किया साथ, आज रात सुबह 3 बजे की फ्लाइट थी, आज रात डिपार्चर था 3 बजे का। मैंने कहा दिल नहीं करता, लगता नहीं है, दिल मेरा उजड़े दयार में, इसकी बनी है आलमे नापाए दार में, उबरे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, दो आरज़ू में कट गई तो इंतजार में। ये आप कहते ना दिल नहीं लगता, दिल नहीं लगता, ये बड़ी अनोखी बात है। रावी का पुल था, रिक्शे के आगे एक बोल था जो मैं बता रहा था, भूला नहीं हूँ, आपके अंदर बेचैनी है, वो बता तो सही। आपके अंदर बेचैनी है, देख रहा हूँ, आप कोई नहीं सोया, मैं हैरान हूँ। उंगने वाली आंखें भी जाग रही हैं, उंगने बड़े बड़े बब्बर शेर मेरे सामने जो यूं ड्राइव करते हैं उस वक्त सब कुछ देख रहे होते हैं, टेक लगा के यूं सो रहे हैं। वाह सजन तेरे बात है, अभी कहते हैं वहां 10 का टाइम दे तो सोने आते ही। किसी मेहरबान ने आके मेरी जिंदगी है सजा दी, बोल था। फौरन फौरन मेरी नजर अल्लाह पे पड़ी, उसके रसूल पे पड़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर अपने मुर्शिद पे पड़ी, और एक पल में मुर्शिद का चेहरा मेरे सामने घूमना शुरू हो गया। वाह सखी वाह, तूने तारिक का हाथ पकड़ा, तारिक अंदर से ठीक हो न सका, अल्लाह करे कलमा नसीब हो जाए। चलो पार का रूप तो धार लिया, ये पकड़ का रूप भी तेरी मरहूम मिन्नत है। और फिर अचानक मेरे दिल में एक तसव्वुर आया कि परदेशियों जो मेरे तस्बीह खाने में आते हो, तुम मेरे मेहरबान हो, तुम मुझे आके अल्लाह के करीब कर जाते हो। परदेशियों जो मेरे तस्बीह खाने में आते हो, दूर दूर से धक्के खाते हुए, पता नहीं कहाँ कहाँ ठोकरे, भूख प्यास बर्दाश्त करते हुए, ये तुम्हारी मेहरबानी है, तुम मेहरबान हो, मेरी जिंदगी के सजाने में परदेशियों तुम्हारा बड़ा हाथ है। मैं लाहौर वाले आपसे कह रहा हूँ, लाहौर वालों से कह रहा हूँ, ये जो परदेशी आते हैं ना, इनका बड़ा ख्याल रखा करो, इनका ख्याल रखा करो, इनके पानी का, इनके खाने का, इनके उठने बैठने का, परदेशियों का तो रब भी ख्याल रखता है। रब कहता है नमाज मौत के आखिरी लम्हे तक, जब तक के तेरा होश है उस वक्त तक मैं नमाज तो माफ नहीं करूंगा, सज्दे मेरे हैं। परदेशी के बारे में, नमाज के बारे में तो यहाँ तक है, लेकिन जब यही बंदा परदेशी बन जाता है, कहते हैं कोई हर्ज नहीं, आधी पढ़ ले। अच्छा मुसाफिरों वाली नमाज हल्की फुल्की पढ़ ले, छोटी सूरत में पढ़ ले। हाँ किसी मेहरबान ने आके मेरी जिंदगी सजा दी। हाँ अल्लाह तेरा मेरा ताल्लुक किसी अल्लाह वाले से कर दे, और अगर कर दे तो फिर उसका हाथ पूरा पकड़ लूं, उसमें एतकाद भी हो एतमाद भी हो। मैं अपने बारे में एक बात अक्सर कहा करता हूं, ना मुझे हक नफ का एक फख्र है, मैं एक कमी इंसान हूं। मैं सारे जहान को कहता हूं मेरी औकात यही है, ना मुझे तकवा और नेकी है, ना मैं विलायत के आखिरी मकाम पे हूं, ना मुझे कोई ये दावा है। एक है मैंने अपने मुर्शिद पे एतमाद किया और इश्क किया, ये लफ्ज तो अक्सर कहा करता हूं, मैंने अपने मुर्शिद पे एतमाद किया और इश्क किया।
जब इश्क होता है उसमें शक और शुबा मिट जाते हैं, जब इश्क होता है वसवसे नहीं आते, जब इश्क होता है बदगुमानियां नहीं आती, जब इश्क होता है तो उसमें उल्टी भी सीधी नजर आती है, जब इश्क नहीं होता तो सीधी भी उल्टी नजर आती है। शबे जुमा की लफा की कदर कर लें, इसमें बड़ी बरकत है। सारे हफ्ते की हरकत शबे जुमा की बरकत, सारे हफ्ते की महीने सारे हफ्ते के दिनों की हरकत, लेकिन जुमे के दिन की बरकत, ये सआदत आपके रिस्क आपकी बरकतों में इजाफा करा जाएगी, आपकी नस्लों में खैरें भर देगी, आपको दुनिया आखरत की बरकत से मामूर कर देगी। इस शबे जुमा के लहू का ख्याल करें, इस शबे जुमा के लहू का ख्याल करें। मैंने अर्ज किया ना कि आप मुसाफिर हों, परदेशी हों, कहीं भी हैं, दो नफल का मौका अगर मिल जाए, जिस्म साथ दे, वुजू साथ दे, दो नफल का मौका मिल जाए, दो नफल का, तो कभी ना छोड़िएगा, कभी ना छोड़िएगा। और अगर आप कहीं ऐसे लम्हे ऐसी जगह हैं जहां जहां पानी नहीं मिल सकता और मसाइल तयमन के पूरे हैं, तो तयमन करके वहां वहां जाके फिर भी नफल पढ़ लें और अल्लाह से बातें कर लें, और वजू नहीं है नहीं पढ़ सकते तो फिर अल्लाह से बातें शुरू कर दें। मौला शबे जुमा है, जुमे की ऐसा लम्हा है, जुमे की रात का, जिसमें कबूलियत इंतहा की है, तेरी महबूबियत इंतहा की है। अल्लाह तूने अंबिया को भी दिया, अल्लाह तूने सहाबा अहले बैत को भी दिया, अल्लाह तूने औलिया सालहीन को भी दिया। मौला अगर तू मुझे दे दे, रिस्क भी दे दे, इज्जत भी दे दे, बरकत भी दे दे, अल्लाह खैरें भी दे दे, अगर तू मुझे दे दे, तेरे लिए कौन सी देर है? रब के लिए कोई देर है? अल्लाह तू अगर दे दे, तेरे लिए कौन सी देर है? शबे जुमा की बरकतों को मांगा करें, मांगा करें, अपनी जिंदगी में बरकतों को टटोल टटोल के, कंखाल कंखाल के, ढूंढ ढूंढ के डालें, हासिल करें। जैसे मैंने उस दिन बताया था कि जो बंदा जिंदगी में शादी की पहली मुलाकात में दो नफल पढ़ ले और फिर मियां बीवी अपनी जिंदगी का सफर शुरू करें, इसमें जो मैंने बरकतें याद है ना, हर जिंदगी का लम्हा बरकत के साथ। क्यों कहा खाने से पहले बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह, वाला खाना मैं खा रहा हूँ, बीमारी बन जाए तू चाहे, ये लुकमा शिफा बन जाए तू चाहे, वाला मैं खाना खा रहा हूँ, ये लुकमा मेरे लिए मासीयत का जरिया बन जाए, यानी गुनाहों का जरिया बन जाए, इस लुकमे से जो ताकत आए वो गुनाहों में खर्च हो जाए ना, मौला इस लुकमे को बरकत बरकत और बरकत बना दे, जो बरकत मिलेगी उससे इबादत होगी, तस्बीह होगी, खैर होगी, बरकत होगी। इसे बीमारियों की बुनियादी वजह बरकत का ना होना है, और खाने की जो शुरू की बरकत है, एक तो हलाल खाना और खाने के शुरू में बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह, ये खाने के शुरू में कर लेना खाने को बहुत अजीम बनाता है। और खाने की दुआ कुछ भी ना आती हो ना, अल्हम्दुलिल्लाह कह दें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना वसकाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, नहीं आती दुआ, याद करने की नियत कर लें, लेकिन खुद अल्हम्दुलिल्लाह कहना खुद बड़ी दुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना खुद जामे दुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना खुद कामिल दुआ है। जो बंदा सुन ले आज, एक कमाल की बात बता रहा हूँ, जो बंदा खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेगा और खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेगा, इसने अल्लाह के नाम से इब्तदा की और अल्लाह के नाम पे इख्तिताम किया, अल्लाह इसको फाकों और गुर्बत और तंगदस्ती से बचाएंगे, अल्लाह इसकी नस्लों को सदा अता फरमाते रहेंगे। खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेगा और खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेगा, अल्लाह इसको इसकी नस्लों को गुर्बत तंगदस्ती फाकों से बचाएंगे। और जो खाने के बाद तीन बार सूरत कुरैश पढ़ लेगा, वो बरकत के लम्हे जो मैं अर्ज कर रहा हूँ, और ये तलाश तलाश कर करके मैं आपकी खिदमत में पेश किया करता हूँ, तलाश कर करके, जो खाने के बाद तीन बार सूरत कुरैश पढ़ेगा, और मैं अक्सर मिन्नत करता हूँ, जिसको सूरत लैला से कुरैश याद नहीं, जरूर याद कर लें, जो पहली दफा पढ़ेगा। अच्छा ये बताएं, सूरत कुरैश के तीन दफा पढ़ने के फायदे, जिसको पता नहीं खाने के बाद वो हाथ खड़ा करे, जिनको पता नहीं, जिनको खबर नहीं खाने के बाद, जिनको खबर नहीं कि क्या पढ़ने हैं, जिनको खबर है वो हाथ नीचे कर लें, जिनको खबर नहीं वो हाथ करें पूरा,
हाँ बहुत सारे हैं नए ऐसे जिनको खबर नहीं। खाने के बाद ये वही बात है कि हर लम्हे में बरकत को तलाश करें। जो खाने के बाद सूरत कुरैश पढ़ेगा अल्लाह जल्ला शान हो उसको सदा बेहतरीन दस्तखत नहीं, अल्लाह पाक उस बीमारी को, उस खाने को बीमारी नहीं बनाएंगे, उस खाने को शिफा बनाएंगे, उस खाने को खाने के बाद अल्लाह उसको नेकी का जरिया बनाएंगे, उस खाने को फूड पॉइजन बीमारी, हत्ता के उस खाने में अगर जहर मिला हुआ है तो अल्लाह उस खाने को पाकीजा बनाएंगे, उसमें उसका जहर असर नहीं करेगा। और जो दूसरी तरह सूरत कुरैश पढ़ेगा अल्लाह उसको सदा बेहतरीन दस्तरखान अता फरमाएंगे, आला दस्तरखान अता फरमाएंगे और उसको बेहतरीन खाने बेहतरीन रिस्क अता फरमाएंगे, यानी आला दस्तरखान उस वक्त मिलेगा जब रिस्क वसी होगा। और जो तीसरी तरह सूरत कुरैश पढ़ेगा अल्लाह उसकी सात नस्लों को फकर गुर्बत तंगदस्ती फाकों से बचाएंगे और आला से आला खाने खिलाएंगे। जो तीसरी दफा सूरत कुरैश पढ़ेगा, तीसरी दफा सूरत कुरैश पढ़ेगा, तीसरी दफा सूरत कुरैश पढ़ेगा, हर लम्हे को अपने लिए मुबारक बनाते चले जाएं, हर लम्हे को अपने लिए बाबरकत बनाते चले जाएं, तलाश करें मेरी जिंदगी में हरकत तो है क्या बरकत भी है, मेरी जिंदगी में मूवमेंट तो है क्या इसका हासिल भी है। छाबे वाला, ठेले वाला, छोटे छोटे काम वाला शाम को बैठ के अपने अपने रिस्क को और अपनी रकम को और अपने पैसों को गिनता है, मैं सारा दिन मेहनत करता हूँ और हरकत करता हूँ, मैंने ना गिना के सारे दिन में मुझे मिला क्या, मेरी जिंदगी का खटिया मटिया क्या है, मेरी जिंदगी का हासिल क्या है, अगर न किया तो मैंने जय किया। देखो एक बात बता दूं आपको, कभी जमाने से सिला लेके नहीं चलते हम, ये तस्बीहाने का पैगाम है, जमाने की बात अगर तारीफ आ जाए तो अतराना नहीं, अगर एतराज आ जाए तो घबराना नहीं, अपनी मंजिल को अगर साफ सुथरे है तो रवा दवा रखें। तारीफ कर दे लोग और भूल जाए, एतराज आए नहीं तो, और अगर कोई एतराज कर दे, कोई तनकीद कर दे, कोई गाली दे दे, कोई बुरा भला कह दे तो घबराना नहीं, इस मंजिल को रवा दवा रखना है। तस्बीहाने में जो आमाल दिए जाते हैं मुझे इल्म है आप करेंगे, बहुत से लोग इस पे अजीब इतराज करेंगे, उसकी एक वजह है इतराज करने वाला भी मुखलिस शायद हो, हम किसी को इस हाल में भी बुरा नहीं कहेंगे और किसी से इस हाल में नहीं उलझेंगे, क्यों, तस्बीहाना अमन का पैगाम देता है, आसानियों का पैगाम देता है, बिशारतों का पैगाम देता है और खैरों का पैगाम देता है, उस बेचारे को खबर ही नहीं। आम जिंदगी के हालात में आमाल का रिवाज ही नहीं रहा, शीशे के सामने ज्यादा देर खड़े हो जाएं तो कोई हर्ज नहीं, अगर मुसल्ले पे ज्यादा देर बैठ जाएं तो कहते हैं हम जादू करते हैं, और किचन में ज्यादा देर खड़े हो जाएं कोई हर्ज नहीं, और टॉयलेट में ज्यादा देर अगर बैठ जाए तो वहां तो कैबिनेट बनी होती है उसमें नावल भी पड़े होते हैं। मैंने कहा ना उस दिन मैं एक घर गया और मैंने वुजू करना था, ताजा वुजू बनाना था, मैंने गया तो देखा तो किताब पड़ी थी, इंग्लिश की एक किताब पड़ी थी, बायोग्राफी पड़ी थी, एक इंग्लिश की किताब पड़ी थी, एक सामने ना तब उसके किताब के ऊपर एक टाइटल बनाया, एक बंदा है ऐसे बैठा हुआ है और ऐसे सर पकड़ के बैठा हुआ है, उसके ऊपर सारा मकड़ी ने जाला ताना हुआ है, यानी इतनी देर बैठा है कि मकड़ी ने खुद उसके ऊपर जाले तान दिए हैं। मुझे कहने लगा जी ये किताब कैसी है, मैंने उसके ऊपर मैंने कहा मैं इधर लाऊं, मैं किताब पे लिखूं, मैंने किताब पे लिखा जो वक्त मुसल्ले पे नहीं गुजरेगा अल्लाह यहाँ गुजरवाएगा, जो वक्त मुसल्ले पे नहीं गुजरेगा कचहरियों में गुजरेगा, अदालतों में गुजरेगा, फिर पता नहीं कहाँ कहाँ गुजरेगा और ऐसी जगहों पे गुजरेगा जहाँ जीना चाहेगा। तलाश करें बरकत को, ये रात बरकत की है, कल का दिन बरकत का है और हर रात हर लम्हा बरकत का है। किसी ने पूछा हजरत अल्लाह को पाना चाहता हूँ, कोई गुरु बता दे, सुने बड़ा एक मोती दे रहा हूँ, अल्लाह को पाना चाहता हूँ कोई गुरु बता दे। तो फकीर ने पूछा कभी बर्तन धोए हैं, वो हैरान हुआ ये कैसा सवाल किया, मेरा सवाल क्या है और जवाब क्या है, पूछा तो ये बर्तन धोए हैं,
फरमाने लगे हाँ बर्तन धोए हैं। कहा अंदर से ज्यादा धोते हैं बाहर से? अल्लाह। तो कहा अंदर से? तो कहा बस ऐसी इसी को धोते रहो अल्लाह मिल जाएगा। अंदर से ज्यादा धोते हो बाहर से? कहा मैं अंदर से बर्तन को ज्यादा धोता हूँ। तुम्हारा अंदर से बर्तन धो। मखलूक बहुत परेशान है, हालात बहुत उलझे हुए हैं, हालात बहुत उलझे हुए हैं, मखलूक बहुत परेशान है, हालात बहुत परेशान कुन है। अल्लाह के बंदे दुखी हैं, उनको पैगाम आसानी पहुंचाएं। क्यों फरमाया? सुख फैलाओ, दुख ना फैलाओ, आसानियां फैलाओ, मुश्किल ना फैलाओ, और लोगों को बिशारतें दो, बिशारतें दो। हदीस के अल्फाज का मफहूम अर्ज किया मैंने, बिशारतें दो। अगर मैं आपको एक और घड़ी बता दूं जिसमें बरकत बड़ी आसानी से मिल जाए, बताऊं? बताऊं? बड़े काम की बात बताऊं। एक प्यार है मेरा, किसी से अफेयर है, मोहब्बत है, और मेरी किसी से लव है, और मुझे उसका मुखड़ा और चेहरा अच्छा लगता है, और मेरी बीवी है, या मैं बीवी हूं तो मेरा शोहर है, या मैं शोहर हूं तो कोई बीवी है, यानी या बीवी का प्यार है या शोहर का प्यार है, और मैं उस सारे प्यार को छोड़ के सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए अगर मैं शोहर हूं तो बीवी को मोहब्बत की नजर से देखूं और कहूं मौला ये नजर हलाल है, और मैंने अब तक हराम नजरें की हैं, आज मैं हराम नजरों से तौबा करता हूं और हलाल नजर को देखता हूं, और मैं इतनी बरकत की बारिश होती है कि बंदा संभाल नहीं सकता। मुझे दोस्त कहने लगा, हमारे यहां का एक दोस्त है, वो कहने लगा कि ईद का दिन था, मैं ईद की नमाज पढ़ के आया और मैं छत पे चला गया। हमारे पास पैसे नहीं थे कि हम भी कोई जानवर जमा कर लेते, उसकी कुर्बानी कर लेते। मैं छत पे चला गया और हर तरफ से खून बह रहा था, भागा दौड़ी हो रही थी, गहमा गहमी हो रही थी। तो कहा के ऊपर मैंने छत पे खड़े होके मैंने अल्लाह से बात की कि वाला मेरे पास कुर्बान करने को कुछ भी नहीं है। हाँ, मैंने अपने मुर्शिद हकीम तारिक से एक बात सुनी थी कि कुछ नहीं कुर्बान करने के लिए, ये मन और नफ्स है कुर्बान करने के लिए, चाहत है। जो चाहत को कुर्बान करेगा उस दिन उसकी कुर्बानी ऐसी होगी कि हैरत अंगेज कुर्बानी। वाला मेरा किसी फला जगह प्यार और मोहब्बत है, तू जानता है, उसका किसी को खबर नहीं, तुझे और उस बंदे को खबर है। आज महज तेरी रजा के लिए मैं उस झूठे प्यार को जिस पे तू भी नाराज, तेरा हबीब भी नाराज, अल्लाह तेरी रजा की खातिर उस झूठे प्यार पे छुरी फेरता हूँ और बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहता हूँ, और मैं उसको तेरी रजा की खातिर जमा करता हूँ और छोड़ता हूँ। मौला अगर ये मेरी कुर्बानी कबूल है तो कबूल कर ले। मुझे कहने लगा उस दिन के बाद मेरे रिस्क में बरकत हुई, मुझे नमाजों की तौफीक मिली और गैर से मुझे तस्बीह की तौफीक मिली, फिर मेरी जुबान खुद बखुद अब अल्लाह के नाम पे जारी हुई और मेरा दिल खुद बखुद अल्लाह का नाम पुकारने लगा सिर्फ उस कुर्बानी के बाद, उस कुर्बानी के बाद, उस कुर्बानी के बाद। उधर मुझे एक दोस्त एक साथ मिले, मुझे कहने लगे मैं अपने सास ससुर को और बीवी को गालियां देता था, आपके दस में मैंने सुना, उस दिन से मैंने तय किया कि मैं सास ससुर को और अपनी बीवी और उसके खानदान वालों को गालियां नहीं दूंगा। मेरी जिंदगी में सुकून आ गया है। कहने लगे मेरे हालात थे बहुत, मैं गुर्बत में कर्जों में हूँ, अभी वो खत्म नहीं हुए लेकिन जिंदगी में सुकून आ गया है। मैंने उसे कहा सुन, जब बंदा अल्लाह की मोहब्बत में आता है और अल्लाह की नजर में आता है, सबसे पहले जो चीज मिलती है सुकून मिलता है। जब बंदा अल्लाह की नजर से गिरता है और अल्लाह की नजर से दूर होता है, सबसे पहले जो चीज छिनती है सुकून छिनता है। मालूम हुआ तो अल्लाह की नजर में आ गया है। आज के बाद अपनी जुबान को गाली से दूर कर ले, फिर तुझे जिंदगी में वो सुकून मिलेगा, तेरी नस्लें ही सुकून ही सुकून में जाएंगे। अपनी जिंदगी में बरकत को तलाश करें। हरकत तो बहुत है, इतना कर चुके कि हम थक चुके हैं,
हमारे बड़ों ने इतनी मेहनतें नहीं की होंगी, इसलिए आज हमने दिन रात एक कर दिया है। एक बरकत का लम्हा बताऊं, जब मियां बीवी बैठ के आपस में बातें करते हैं वो बरकत का लम्हा होता है। जब बीवी मियां बच्चे बैठ के आपस में बातें करते हैं, मोबाइल बंद होता है, या अपनी तरफ से कह रहा हूँ, मोबाइल बंद होता है, नेट की कहानी खत्म होती है, खत्म होंगे कॉलेज होगा, रक्स में सारा नॉलेज होगा, ये जिंदगी ऑफ होती है। और मियां बीवी बच्चे माँ बाप बहन भाई जब बैठ के आपस में बातें करते हैं, और बातें भी कौन सी, दुनियादारी की, ये नहीं कि कब्र आफत की बातें, दुनियादारी की बातें, इधर की उधर की दुनियादारी की बातें, जिसमें जिसके लिए किसी मुसलमान की जिल्लत रसवाई की बातें ना हो, दुनियादारी की बातें बैठ के करते हैं, उस वक्त एक बरकत का हिस्सा मिलता है। और मैं एक ऐसा हिस्सा मिलता है जो इसको 40 या 70 साल काफी होता है, एक रात में, यानी एक दिन में। इसने फरमाया ईशा की नमाज के बाद वक्त मियां बीवी और बच्चों का, फैमिली का है। ईशा के बाद मैंने कहा है ना, जिस दिनों में हमारे मुल्क के बादशाह ने 8 बजे दुकानें बंद करने और लाइट जाने और 8 बजे का निजाम बनाया था, मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है, इस मुल्क के बादशाह को जजाए खैर दे। हमारी कोताही है कि हमने बादशाह का साथ न दिया, हमने बादशाह का साथ न दिया। क्या घड़ियां हैं जब मियां बीवी बच्चे बैठ के, माँ बाप फैमिली बैठ के सिर्फ बातें करें, सिर्फ बातें करें, इधर की उधर की बातें करें, उस वक्त एक बरकत का एक ऐसा चुल्लू, ऐसा जर्रा, ऐसा लम्हा और ऐसा घोट या ऐसा हिस्सा मिलता है जो 40 साल और 70 साल चलता है, 40 साल और 70 साल चलता है। क्यों कहते हैं, जो अपनी हुर्बत तंगदस्ती को 3 दिन छुपाता है तो 1 साल की पाकीज़ा रोजी मिलती है, बंदे के सामने सवाल नहीं करता। इसी तरह ये बरकत की घड़ी है, ये बरकत के लम्हे हैं। मेरा नेट का जो दर्स था 2 किस्तों में चला, गालिबन 2 हिस्सों में, उसके बाद बेशुमार लोगों ने मुझे बताया, जब से हमने नेट से निजात हासिल की है और नेट की हिलासतों खबासतों और नेट की इस दुनिया से दूरी की है, उस दिन से हमारे दिल में सुकून है, जिंदगी में चैन है, और हमारे रिस्क में, हमारे वक्त में, हमारे खाने में, हमारे किचन में, हमारे पीने में, हमारे दिन रात में बरकत है। क्यों, वो चीज ऐसी थी जो बरकत को खींच रही थी, वो चीज ऐसी थी जो बरकत को जब्त कर रही थी, वो चीज ऐसी थी जो बरकत को खा रही थी, वो चीज ऐसी थी जो बरकत हमसे दूर कर रही थी। अपनी जिंदगी में सुकून घोलें, 4 दिन की जिंदगी है, पल का पता ही नहीं चलता, कोई लम्हा ही नहीं है, वक्त गुजरते गुजरते पता ही नहीं चलता। मैंने एक दफा 12-12 लिखा, मैंने कहा जिंदगी में तारीख फिर कभी ये लफ्ज नहीं लिखेगा। 12 तारीख थी, 12वां महीना था और 12वां साल था, मैंने लिखा 12 दिन। उस दिन मैं मरीजों के लिए 12-12 लिख रहा था, मैं अपनी पर्ची पर डेट लिखता हूँ, पर्ची लिखता हूँ ना मरीज की, तो उस पर डेट लिखता हूँ। मैं उस दिन 12-12 लिख रहा था और मेरा दिल पारा पारा हो रहा था, मेरा जिगर टूट टूट रहा था, मेरा मन कि तारीख जिंदगी में फिर कभी 12-12-12 नहीं लिखे देगा। 3 दफा 12 फिर लिख सकेंगे आप में है? पता नहीं कौन होंगे जो लिखेंगे। ये सदी गुजरे, जैसे 19 साल पहले मैं 97 लिखता था, 98 लिखता था, मैं 1984 लिखता था, 1984 लिखता था, जमाने तालिब इल्मी में मैं स्टूडेंट लाइफ में 84 लिखता था। आज फिर कोई होगा जो 1984 लिखेगा, फिर कोई होगा जो 12-12 और 12 लिखेगा, फिर कहां हम कहां लिख सकते हैं। अल्लाह चाहे इतनी लंबी उम्र कर दे, उसके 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 हुक्म में है, लेकिन असबाब तो नहीं कह रहे हैं कि हम 12-12-12 लिख सकेंगे। थोड़ी सी जिंदगी है, इस लाइफ को एंजॉय करें, लाइफ को क्या करें, एंजॉय करें। एक बंदा ना जूस पी रहा था, मैं लॉरेंस गार्डन में था, बड़ी देर हुई मैं उसको देख रहा पी रहा, छोटा सा डब्बा, मुझे परेशानी होता है कि भाई इसको खत्म कर दे। पता नहीं क्यों मुझे बेचैनी हो रही थी, ऐसे हल्का सा पीता, ऐसे मुझे बड़ा अजीब लग रहा, मुझे कहने लगा
کہنے لگا سنی کیا لفظ کہے آپ مجھے لفظ جو تقریباً یاد ہے میں وہ کہوں گا. کہنے لگے بہت مزیدار ہے انجوائے کر کے پیئے. یہ وٹا وٹ وٹا وٹ کا منہ ڈالنے کو پینا ہوتا ہے ایسے انجوائے کر کے اس کو پیئے چسکی چسکی سے سپ کر کے پیئے. اچھا اس کے تو پڑھنے کی ذمہ میں بات کی. میں سوچنے لگا اے زندگی کوئی ایسی بات ہے ایسی آئی اور گئی لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے یہ بھی کوئی زندگی ہے. ارے لوگو دیکھو یہ کیا ظلم کر رہا ہے. ارے لوگو دیکھو یہ کیا ظلم کر رہا ہے کہ کسی مرنے والے پہ مر رہا ہے کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی زندگانی کو جوانی کر فدا اس پہ کہ جس نے دی جوانی کو. زندگی تھوڑی ہے اس کو انجوائے کریں. اچھی بات ہے. ابراہیم بن آدم رحمت اللہ علیہ اللہ کے ولی سے فرمایا جو اللہ نے سکون انجوائے اور لذت ہمیں دی ہے اگر بادشاہوں کو پتہ چل جائے تلواریں نکال کے ہمارے اوپر ٹوٹ پڑیں وہ انجوائے وہ سکون وہ لذت ہم سے چھیننے پہ آ جائیں. اور انجوائے کا تعلق ایئر کنڈیشن مسہریوں محلات سے نہیں ہے. چاہے تو ٹوٹے دروازے میں دے دیں اور نہ چاہے تو بڑے منگلے میں نہ دے. ہے ہاں انجوائے کا تعلق اس زندگی کو انجوائے کریں لائف انجوائے کریں. اس انجوائے کے لیے ضروری نہیں ہے تیرے پاس کروڑ روپے پانچ کروڑ کی گاڑی ہو. اس کی ضروری نہیں تیرے پاس تخت اور بخت ہو. اس کی ضروری نہیں تیرے ہاتھ میں کوئی بہترین گھڑی ہو اور تیرے پاس ماڈل ہو اور تیرے پاس دنیا کی نہیں تو کس دیوانے نے تجھے یہ بتا دیا. انجوائے کا تعلق دل کے سکون سے ہے. انجوائے کا تعلق زندگی کے سکون سے ہے. انجوائے کا تعلق من کی راحت سے ہے. انجوائے کا تعلق اندر کی تمامیت سے ہے. انجوائے کا تعلق کس سے ہے بتائیں. بھوک نہ جانے جھوٹا بھات پیاس نہ جانے دھوبی گھاٹ نیند نہ جانے ٹوٹی کھاٹ عشق نہ جانے ذات. انجوائے کا تعلق پھر بس پھر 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 اگر نیند آ گئی ہے نا پھر ٹوٹی کھاٹ کا پتہ نہیں ہوتا. میں ایک دفعہ سفر کر رہا تھا میرے ایک دوست میرے ساتھ تھا کٹیارو ہے یہ سندھ کے اندر. ہم وہاں سفر کر رہے تھے بس تھی ایک. مجھے کہنے لگا آپ برتھ پہ سو جائیں. میں نیچے سو جاتا ہوں. کیا کیا اس نے ٹرین کی سیٹ کے نیچے بڑی تنگ جگہ ہوتی ہے ایک بریف کیس آ جاتا ہے سیٹ کے نیچے. سیٹ کے نیچے جو بندہ کروٹ بدل کے یوں سویا نچلا حصہ گرمی تھی پسینے سے بھیگ گیا. اور رات کو وہاں بارہ بجے وہ ٹرین نے وہاں اترنا تھا. میں پہلے سے گھڑیاں دیکھ رہا تھا. آخر کار میں کھڑکی سے دیکھتا ایک بندے سے پوچھا انہوں نے جی اگلا اسٹیشن وہی ہے. زبردستی میں نے اس کو نکالا اندر پھنسا ہوا تھا. انہوں نے کہا نکل جلدی کر اسٹیشن آنے والا ہے. گاڑی کو بریکیں لگ رہی ہیں آہستہ آہستہ رک رہی ہیں. اندر پھنسا ہوا تھا. میں نے اس کو پکڑ کے گھسیٹ کے نکالا. پھر سمجھ آئی سکون اس چیز کا نام ہے. اور یہ بندہ کتنی بڑی مسحریوں میں لاہور کا ایک مالدار آدمی جس کے پلازے ہیں مجھے اس کے نوکر نے بتایا تکیے ہیں بہت سارے ایک ادھر دیتے ہیں تکیا ایک ادھر تکیا دیتے ہیں ایک ادھر تکیا دیتے ہیں اور پھر انجیکشن لگاتے ہیں. پھر اس کو جا کے تھوڑی سی نیند آتی ہے. ایک ملازم کھڑا ہوتا ہے اس کے تکیا ادھر ادھر ہوا تو چپکے سے دے دیا جیسے مانو چھوٹے بچے کو تھپکا کے ادھر دیکھتی ہے تھپکا تھپکا کے کہتے کہیں اٹھ نہ جائے چلو میں کام کر لوں اس طرح دیتی ہے. ایک وہ نیند ہے ایک وہ برف کے نیچے جو بندہ پھنسا ہوا میں نے گھسیٹ کے نکالا. نیند نہ جانے ٹوٹی کھاٹ بھوک نہ جانے جھوٹا بھات پیاس نہ جانے دھوبی گھاٹ عشق نہ جانے ذات. مجھ کمی سے عشق کر بیٹھے ہو میری ذات نے دیکھی تم نے واہ. عشق نہ جانے ذات پتہ نہیں کتنے لاکھوں کروڑوں مجھ سے عشق کر بیٹھے نہ منہ نہ متھا جن پہاڑوں لتا واہ کیم تارے کو واہ کیم تارے کو ہائے ہائے. آلے فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے
اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے؟ یہ تو لوگوں کے دلوں میں اللہ نے ڈالا ہے، یہ لوگوں کے دلوں میں اللہ نے ڈالا ہے، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے؟ اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے، بڑی بڑی دنیا کے لوگ تجھے جانتے ہیں، کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے، کچھ نہ ہونے پہ بھی ہے کچھ نہیں خالی بھانڈا، مانتے ہیں تجھے، اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، بس فضل باری سمجھ. ایک اور چیز بھی برکت کی سنتے جائیں تو ٹور جوائیں میں کو نہیں تھا دی میرے در تو آتی خالی بن. ایک اور چیز بھی سنتے جائیں برکت والی. اچھا پہلے یہ بتائیں آج کے بعد شب جمعہ کی برکت کو ضائع تو نہیں کریں گے؟ ضائع تو نہیں کریں گے؟ بالکل نہیں کریں گے. یہ شب جمعہ کی برکت آج کے بعد ضائع نہیں کریں گے. ایک اور چیز برکت والی سنتے جائیں. اللہ پاک تجھے مجھے پوری امت کو اور ہماری نسلوں کو برکت دیتے، برکت کے خزانے دے دے. وہ کریم ہے، وہ کریم ہے. اللہ برکت والی قبر دے دے، اللہ برکت والی موت دے دے، اللہ برکت والی سانسیں اور زندگی دے دے. ایک برکت کامل اور سنتے جائیں، اور سنتے جائیں. جو بندہ ہر وقت وضو با وضو رہے گا، برکت اس کو ایسے چپک جائے گی جیسے نقنطیس کو لوہا چپک جاتا. جو بندہ خوشبو لگائے کا کثرت سے، برکت اس کو بس تھاپ لے گی. خوشبو لگائے گا، خوشبو میں کہاں کہتا ہوں خوشبو لگایا نہ کریں، تھپا کریں، بہت خوشبو لگایا کریں. شیشیوں کی شیشیاں ختم ہو جائیں. عورت گھر میں لگائے، باہر نہ لگائے. عورت کہے میں بھی خوشبو لگاؤں، نہ گھر میں لگائے، خوب لگائے. کیسی نادان عورتیں ہوتی ہیں، باہر بن سنور کے جاتی ہیں اپنے شوہر کے لیے بالکل میلی کچہلی. میں تو ارے گندگی اور سادگی میں فرق ہے، گندگی اور سادگی میں فرق ہے. کو گندگی اور سادگی تو پہچانو. میں سادہ ہوں، یہ سادگی ہے، یہ تو گندگی ہے. باہر بن سنور کے اور اپنے شوہر کے لیے بالکل. تو مرد حضرات خوشبو لگائیں اور جی بھر کے لگائیں. بڑا فیض ہے خوشبو سے، بڑی برکت ہے خوشبو میں. اور برکت والی تھیلی کو خوشبو لگایا کریں، جائے نماز کو خوشبو لگایا کریں. اگر آپ کی خوشبو طبیعت تیز ہے تو اپنے آپ کو لگایا کریں. بعض طبیعت میں تیز خوشبو ہے، بعضوں کا تیز خوشبو ہے. اور اگر کسی کی طبیعت میں تیز خوشبو ہے تو اس کو زبردستی میں لگایا کریں. جیسے ہم نے ہاتھ ملاتا ہوں، لوگ چومنا شروع کر دیتے ہیں. میں بعض بعض تکلیف کرتا ہوں، بھائی نہ چومو ہاتھ میرا، میرے لیے لائن نہ بناؤ. ابھی بعض وقت مسافر، میں نے پیچھے دروازہ نکلوایا، میں پیچھے سے نکل جاؤں، پھر کہتے کہ ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتے. اب میں کیا کروں؟ ادھر جاتا ہوں تو یوں کہتے ہیں، ادھر جاتا ہوں لائن بنا لیتے ہیں، پھر مسافر کرتے ہیں، پھر ہاتھ چومتے ہیں. میں نہیں اس قابل، نہ میری اوقات ہے، نہ مجھے یہ پسند ہے. پیچھے دروازہ نکلوایا میں نے، پیچھے سے نکل جاؤں. پھر اعتراض آنا شروع ہوئے، انہیں جی ہاتھ غریبوں کو نہیں ملاتے، امیروں کو ملاتے ہیں. اب میں نے جب ہاتھ ملانا شروع کیا، پھر اللہ کے مسلمانوں کو، مہمانوں کو دھکے لگتے ہیں. بتا دوں ایک برکت والا اور عمل، خوشبو بتایا میں نے، وضو بتایا. جس جیب میں نسواس ہوگا، تسبیح ہوگی، رب اس جیب کو کبھی خالی نہیں رکھے گا. جس جیب میں نسواس اور تسبیح ہوگی، رب اس جیب کو کبھی خالی نہیں رکھے گا. رب اس جیب کو ہرا بھرا رکھے گا. رب اس جیب کو سدا عطا فرمائے گا، سدا عطا فرمائے گا. اور برکت کا عمل سن لیں، جس گھر کے کھانے میں احتیاط ہوگی. مجھے ایک بندے نے ایک ٹوٹکا بتایا، آپ کو ہی بتا دوں. جن بچوں کا رات کو پیشاب نکل جاتا ہو، یا کسی بندے کا خدا نہ خواستہ بڑوں کا بھی نکل جاتا ہو اور پتہ نہ چلتا ہو، کہا کہ جس وقت چاول پکا رہے ہوتے ہیں اور چاولوں کو پتیلے میں یا دیگچے میں ڈالتے ہیں، اور اس میں سے ڈالتے ہوئے چند چاول نیچے گر جاتے ہیں، جو بندہ وہ چاول اٹھا کے کھائے گا
रात का पेशाब का निकलना, बिस्तर का पेशाब का निकलना खत्म हो जाएगा। मुझे एक बंदे ने टोटका बताया और एक बंदे ने और टोटका बताया, जो खाने के बाद नारियल खाएगा, ताजा नारियल, कच्ची गरी ताजा नारियल जो खाएगा, वो ना पेट मोटा होगा, ना वेट होगा, ना पेट होगा, ना कुछ। हमारे एक दोस्त है, वो हंसता है उसके पेट में हाथ रखता, मगर हंस फिर हंसता है उसके पेट यूं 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 होता है। डर तो मुझे अपने पेट का भी लगता है, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ। फिर उसको मैं हाथ पेट पे हाथ रख कहता हूँ हंस, अब कहता हूँ खुद हंस पड़ता बेचारा। फिर उसका पेट हंसता है, वो नहीं हंसता। हमारे एक बाबा बूटा है, वो बकायदा जिक्र करके दिखाता है पेट से, पेट है उसका बड़ा, फिर पेट से कपड़ा यूं करके करता है, फिर उसका पेट यूं यूं जिक्र करता है, कह रहे तेरा पेट भी जिक्र करता है, हो पाओ। एक बार मेरे पास आया खाना खा के, मुझे पता नहीं खाना खा के आया, मैंने पराठे मंगवाए, लस्सी मंगवाई, कहना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आठ आठ नौ पराठे खा गया, कहने लगा सुभान अल्लाह कर्मा लाया, आज दूसरा नाश्ता कराया, बड़ा मजेदार कराया। ये दूसरा नाश्ता हो रहा है, दूसरा नाश्ता, फिर बकायदा पेट से कपड़ा ऐसे कस के कहते हैं आप मेरा पेट का जिक्र देखो। कहने लगा, मुझे एक दफा कहने लगा, हकीम साहब जिसका पेट जिक्र करे उसमें डालोगे तो जिक्र करेगा। अब जिस घर से रिस्क जाय नहीं होगा उस घर में बरकत होगी, इस घर में बरकत होगी। मैं एक शख्स को जानता हूँ, वो जरगर है, आज उसके घर में गुर्बत है, उस घर में आटा जय होता था, रोटी जय होती थी, रिस्क जय होता था। एक चाचा होता था, चाचा गदारोई वाला, 100 किलो की बोरी घर से गंदम उठाता था, चक्की पे ले जाता था, और जो पहली गंदम की बोरी होती थी उसमें 5-8 किलो नीचे आटा होता था, कहती थी चाचा उठा के ले जाए इसको फेंक देना, नीचे नमी हो गई होगी, जबको आटा ठीक था। वो वक्त चलता रहा, और दूध रात का पड़ा इसको जाय कर दो, खाना पड़ा इसको जाय कर दो, चीजें इसको जाय कर दो, निजाम चलता रहा, फिर एक वक्त ऐसा आया, मुझे करियाने की दुकान मोहल्ले वाले ने बताया, दोपहर को मैं दुकान पे छोटा सा पंखा लगा के सो रहा था, एक माई खड़ी थी और मैंने देखा तो वही है, और 1 रुपया उसके हाथ में था, और ये रस पापा नहीं होता, ये मांगा कि मासी तू क्या करेगी, कहने लगा भूखी हूँ, आज मुझे बुखार था कई दिन से। बहू कहती है तूने काम नहीं किया था रोटी की चीज की, बहू कहती है तूने काम नहीं किया था रोटी किस चीज की, सगी भतीजी कहोर पक्के से ब्याह के लाई थी, सगी भतीजी ब्याह के लाई थी, और कहती तूने काम नहीं किया, मेरे पास मैंने 1 रुपया छुपा के रखा हुआ था, ये रुपए के पापे दे दे, पानी में भिगो को खाऊंगी, बुढ़ापे अब भूख बर्दाश्त नहीं होती। बरकत रिस्क की कदर में है, रिस्क की कदर में है, रिस्क की कदर में है, चीजों की कदर में है, नेमतों की कदर में है। आपके पास नेमते ज्यादा हैं, पुरानी जूतियां तेरी खराब होने से पहले तलाश करो, किसी गरीब को दे दो, पुराने कपड़े या नहीं है इस्तेमाल दे दो, बर्तन दे दो, ऐसे लोगों को दे दो जिसकी कदरदानी करें। मैं तो यहाँ तक कहा करता हूँ, परफ्यूम की पुरानी बोतलें हैं, पाउडर का पुराना डब्बा है, या इस्तेमाल किए हुए पुराने पेन हैं जो खत्म हो गए हैं, गरीब को बच्चों को दो, वो इसको संभाल संभाल के खेल लेगा। दो न करो रिस्क जाए। मैं एक दरवेश से मैंने खुद सुना था, दरवेश से खुद सुना, फरमाया बांग्लादेश वालों ने मछली खाई चावल खाया, रब ने बहुत दिया था, जो खाया बाकी कूड़े के ढेर पे फेंका, फिर रब ने एक वक्त बंगाल में ऐसी गुर्बत और तंगदस्ती दी, फिर कूड़े से उठा के खाया। F-10-4 में इस्लामाबाद में मैंने 6 साल ट्रेनिंग किया, इस्लामाबाद F-10 में 6 साल। मैं तो बाहर निकला सामने मस्जिद की नमाज के लिए, एक शाम को देखा कूड़े में से, कूड़े में से वो डबरोटी के जो होते हैं क्या स्लाइस जो आपस में मिले होते हैं, क्या कहते हैं उन्हें, सैंडविच,
सैंडविच साफ करके कूड़े के ढेर में से और एक दफा टमाटर से बहुत गले हुए वो निकाल के ले रहा। दो तीन दफा मैंने इसे देखा, तो एक दफा मैंने उसे बुला लिया, मैंने कहा क्या हाल है, खैरियत है? तो मैंने उसको कह दिया, मैंने कहा मैं हकीम हूँ, आपको कोई तकलीफ हो तो आपको मैं दवाई दूंगा, दोस्ती लगाना। मैंने उसको दोस्ती लगाई, फिर उसको अपनी तरफ से दवाई दे दी, फिर उसके हालात पूछे तो कहने लगा मैं चकवाल का एक ट्रांसपोर्टर था और ये मेरी जिंदगी थी, ये जिंदगी थी, ये जिंदगी थी, अब वहाँ से गुरबत और तंगदस्ती ने मुझे तंग कर दिया, मेरा कुछ नहीं बचा। और उसने उसने रिस्क जाया करने के वाक्य बताए और मुझे बताया कि अगर चाहते हैं कि बरकत सदा तेरे पास रहे, कभी अल्लाह की नेमतों को जाया न करना। ये आपके कपड़े, ये आपकी जूतियां, आपकी बेडशीटें, आपके बर्तन, आपके इस्तेमाल की हुई चीजें, ये दो। लेकिन ऐसे गरीबों के देना जो सवाल न कर सके। मेरी अम्मा ने मुझे कहा, मैंने आंखों से सवाल के सुना दूं आपको, अम्मा ने कहा रोटियां पकवा के लिया। हमारे घर में एक दूर दूसरी गली में एक माई थी, घर में रोटियां पकाती थी। अम्मा ने आटा दिया, मैं रोटियां पकवाने गया, उसके तंदूर से आग लेने एक माई आई। आपको याद है पहले घरों से आग ली जाती थी, है? जिनको घरों से आग लेना याद है वो हाथ खड़ा करे। अच्छे हैं, अभी है, अभी है। घरों से आग लेते थे ना, घरों से आग लेते, और घर से आग लेने आई। लेकिन पता किस चीज पे लेने आई? एक बेहतरीन कीमती बच्ची की शर्ट थी, साल का कोई बच्चा था, उसकी कमीज थी, उस पे आग लेने आई और उसने उसको आग दिया। आज तक मुझे वो याद है कि वो गरीब थी, लोगों से सवाल करती थी, लोग बच्चों के अपने पहने हुए कपड़े उसे दे देते थे, उसके पास इतने कपड़े हो गए तो उसने खुद कपड़ों को जलाना के उससे रोटी पकाना शुरू कर दी। ये उस वक्त होता है जब हम बेजबानों को तलाश न करें, जब बेजबानों को तलाश न करें। ऐसे लोग जो सवाल नहीं कर सकते, सफेद पोश हैं, अपनी सफेद पोशी का भरम रखे हुए हैं। आज की बात मैं खत्म करता हूँ। जो अमल अपनी जगह पे बैठ के होता है उस अमल से उठा ना करें। मैंने पहले भी कहा है, जिस अमल में आप दो घंटे तकरीबन बैठे हैं, दो घंटे सवा दो घंटे हो गए हैं, इस अमल के ऊपर यहाँ बैठ के जो दुआ होगी उसकी कबूलियत, उसकी मकबूलियत, उसकी महबूबियत, उसकी तासीर और होती है। आज की बात खत्म कर रहा, बस मेरी एक दरख्वास्त है आपसे। मीर अहबाब जमा है, दर्द दिल कह ले, फिर इल्तिफात दिल दोस्ता रहे न रहे, एक दरख्वास्त है मेरी आपसे। जब आपको बरकत का जर्रा मिल जाएगा, रब के खजानों से नेमतें मिल जाएंगी, पर कोई कहेगा सोना बनाता है, हीरा बनाता है, कोई कहता है ठगियां करता है, कोई अपने हर बंदा अपने गुमान के मुताबिक बातें करेगा, अल्लाह के खजानों से बरकत को तलाश करें और बरकत वाले अमाल तलाश करें। और आखिरी जो बात मैं बताना चाह रहा था वो आप बताए देता हूँ। अय्यामे बीज में बड़ी बरकत है, अय्यामे बीज में बड़ी बरकत है। मैंने कई तंगदस्तों को, कई गरीबों को, कई फकीरों को, कई मारे हुओं को, कई मुकदमात में घिरे हुओं को, कई बीमारियों में जकड़े हुओं को, कई जादू और जिन्नात और हसद के मारे हुओं को मैंने इन तीन रातों से निकलते देखा है। अय्यामे बीस, 13, 14 और 15, चांद की 13, 14 और 15, दिन का रोजा और रात को सारी रात चलते हुए सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ना। नंगा आसमान हो और नंगा सर हो, औरत के लिए नंगा सर नहीं होना। अगर नंगा आसमान नहीं है तो अपना घर में जहाँ भी मयसर हो वही मुयसर है। अय्यामे बीस में मैंने बड़ी बरकत देखी। अय्यामे बीस, ये अय्यामे बीस के तीन रोजे हदीस में आए हैं। 13 की रात 13 का रोजा, 14 का और 15 का, इसमें बड़ी बरकत देखी। इस बरकत को कभी जाया ना कीजिएगा। मैंने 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 अल्हम्दुलिल्लाह अमल किया है और मैंने इसमें बड़ी बरकत देखी है। मैंने लाखों को बताया है, मैंने करोड़ों को बताया है, मैंने आप हजरात को कई बार बताया है, इसमें मैंने बड़ी बरकत देखी है। महीने में सिर्फ 3 दिन हैं और महीने के सिर्फ 3 रोजे हैं। रात का सारी रात चंद थोड़ा सा लम्हा होता है, अगर चलते हुए अगर थक भी जाए तो कोई हर्ज नहीं, बाबू सूरत फातिहा पढ़ते रहे, पर पढ़े गिर गिरा के कि माला जो सारे कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, और जो सारी बरकतें सारी कुरान में रखी हैं
اور سورت فاتحہ میں تو نے پوری کی پوری رکھی ہیں، اور بالا مجھے سورت فاتحہ سے اللہ سے دولت بھی مانگے، دنیا بھی مانگے، رزق بھی مانگے، صحت بھی مانگے، عزت بھی مانگے، وقار بھی مانگے، شان و شوکت بھی مانگے اور خیر بھی مانگے، یہ برکت کے دروازے ہیں. حرکت تو بہت ہے پر برکت نہیں ہے. امت کو برکت چاہیے، حالات بہتر ہو جائیں گے. اس لیے کہا کرتا ہوں، حکمرانوں کو گالیاں نہ دیا کریں، بادشاہوں کو گالیاں نہ دیا کریں، زمانے کو حالات کو برا بلا نہ کہا کریں. کیوں؟ حکمران بیچارے خود بے بس ہیں، کمزور ہیں، وہ بھی ہماری طرح انسان ہیں، یا جس پارٹی کے ہوں، جس کے بھی ہوں، میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں. میں نے اپنے میگزین کو، اپنے درس کو حالات حاضرہ سے بچا کے رکھا ہوا ہے. حالات حاضرہ میرا ٹائٹل نہیں، میرا عنوان نہیں، میرا موضوع صرف یہی ہوتا ہے کہ کسی طرح ہمیں دنیا آخرت کے خزانوں میں سے برکت کا کوئی حصہ مل جائے. اس لیے اللہ سے مانگتے رہا کریں، حتیٰ کہ ہم تو ان حکمرانوں، ان بادشاہوں کے لیے بھی دعا مانگا کریں. اللہ اپنی برکت میں سے انہیں بھی برکت عطا فرما، اپنی خیر میں سے انہیں بھی خیر عطا فرما. بس اب بیٹھ کے ہم ذکر کریں گے. اور یہ برکت کی خرات ہے. آپ پردیسی ہیں تو مبارک ہو، پردیسی ہیں تو مبارک ہو. یہ برکت کی خاص رات ہے، یہ برکت کے خاص لمحے ہیں، یہ برکت کی خاص گھڑیاں ہیں، یہ برکت کے خاص موتی ہیں. ذکر خاص کریں گے بڑے دھیان سے، بڑی توجہ سے، گڑ گڑا کے، بھکاری بن کے، محتاج بن کے. اس کے بعد ذکر اسم اعظم کا ذکر کریں گے، سلطان الاذکار کا، اللہ کا نام بڑے وجدان سے. پھر اس کے بعد چند لمحوں کا ہم مراقبہ کریں گے، اور پھر برکت والی دعا کریں گے. یہ اب قبولیت کی گھڑیاں شروع ہو رہی ہیں، اور قبولیت کی لمحے شروع ہو رہے ہیں. جتنا توجہ سے کوئی کرے گا اتنا ہی پائے گا. یاد رکھنا بس ایک بات، کلاس میں سارے فرسٹ نہیں آتے، ایک ہی آتا ہے. لیکن انشاءاللہ اس کی شان کریمی سے کہہ رہا ہوں، تسبیح خانے میں آنے والے سارے فرسٹ ہیں. کیوں؟ میری وجہ سے نہیں، میں خود محتاج منگتا بھکاری ہوں، اس کی شان کریمی کی وجہ سے. اللہ سب کو عطا کرے گا، اور کیا ہے اور کرتا رہے گا. وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا. اب دھیان اور توجہ اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے اللہ کا ذکر کرنا ہے اور دعا مانگنی ہے. اللہ ہمارے لہجوں، حرفوں اور لفظوں کی غلطیاں معاف فرمائے. اللہ ہماری نیتوں کی کھوٹ کی غلطیاں معاف فرمائے، اور ہماری حاضری کو قبول فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. أفضل الذكر لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Yeah.
Allah, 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 All
يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا اجود الاجودين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الدنيا حسنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام كامل إيمان عطا فرما كامل إيمان عطا فرما كامل إيمان عطا فرما كامل إيمان عطا فرما سخي كامل إيمان عطا فرما كامل إخلاص عطا فرما كامل برکت اور عافیت دے دے مولا دل کی دنیا بدل دے من کی دنیا بدل دے جذبوں کی دنیا بدل دے عافیت کے دروازے کھول دے رحم کے دروازے کھول دے اور فضل کے دروازے کھول دے اپنے نام کی برکتیں عطا فرما اپنے نام کی خیریں عطا فرما اپنے نام کے جذبے عطا فرما مدینے والے سے محبت دے دے اہل بیت کا عشق دے دے صحابہ سے محبت دے دے اولیاء کا ادب عطا فرما اولیاء کا ادب عطا فرما
बदतमीज और उस्ताख जुबान से निजात अता फरमा। अल्लाह खैर के दरवाजे खोल दे, आसियत के दरवाजे खोल दे और बरकत के दरवाजे खोल दे। हमारे घरों को चैन सुख दे दे, हमारे दिलों को चैन सुख दे दे, हमारे मुआशरे को चैन सुख दे दे, हमारे आलम को चैन सुख दे दे। अल्लाह हमारी नमाज में बरकत दे, हमारी जिक्र में बरकत दे, हमारी तहज्जुद में बरकत दे, इस बरकत वाली रात में बरकत दे, इस बरकत वाली महफिल में बरकत दे, इन बरकत वाली दुआओं में बरकत दे और कबूलियत अता फरमा, महबूबियत अता फरमा और मकबूलियत अता फरमा। सारे आलम में हिदायत का जरिया बना दे, सारे आलम में हिदायत आफियत की हवा चला दे और सारी इंसानियत को खैर दे दे। या अल्लाह हिफाजत दे दे, अल्लाह हमारी कचहरियों की हिफाजत फरमा, छावनियों की हिफाजत फरमा, बाजारों घरों की हिफाजत फरमा, ऐवानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह बादशाहों वजीरों की हिफाजत फरमा, मुशीरों फकीरों की हिफाजत फरमा, अमीरों गरीबों की हिफाजत फरमा, हर शख्स की हिफाजत फरमा, हर बेटी की हिफाजत फरमा, हर घर की हिफाजत फरमा। ए करीम अल्लाह जरायम को खत्म फरमा, हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत में रंग दे, हमारे दिलों को अपनी मार्फत में रंग दे, जिसमी खाने को क्यामत तक के लिए आबाद और शाद कर दे, इस खानकाह को क्यामत तक के लिए आबाद और शाद कर दे। अल्लाह इस सिलसिले को पूरे आलम में खैर का जरिया बना और जो तूने मौला 206 मुल्कों में हमारा पैगाम पहुंचाया है उसको खैर का जरिया बना, आफियत का जरिया बना और बरकत का जरिया बना। और अल्लाह हर शख्स से बचा, हर फितने से बचा, नियत के खौफ से बचा, लफ्जों और जज्बों के खौफ से बचा। जितने भी आप आमीन कहने वाले सबको अता फरमा और सबको बरकतें दे दे और खैरें दे दे और राहतें दे दे और आफियतें दे दे और खैर के दरवाजे खोल दे, आफियत के दरवाजे खोल दे और बरकत के दरवाजे खोल दे। कभी मांगना ना आया मौला बिन मांगे अता फरमा, कभी मांगना ना आया मौला बिन मांगे अता फरमा, कभी मांगना ना आया मौला बिन मांगे अता फरमा। हम भिखारियों को दे दे सखी शहंशाह लजपाल, हम भिखारियों को दे दे, दुनिया भी दे दे, रिस्क भी दे दे, ईमान भी दे दे, आफियत भी दे दे, अता भी दे दे, शफकत भी दे दे और खैरें भी दे दे और राहतें भी दे दे और रहमतें भी दे दे। अरे बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा, खैरें अता फरमा, आफियतें अता फरमा। अरे तेरे खजाने में किसी चीज की कमी नहीं, वे घरों को घर दे दे, वे सहारों को सहारा दे दे, वे औलादों को औलाद दे दे, मंगतों को दे दे मौला, जितनी बहनें आई हैं सबको दे, भाई आई हैं सबको दे, पूरे आलम में जो जहाँ बैठा आमीन कह रहा उसको दे, जो बाद में आमीन कहे उसको अता फरमा। इलाही हमें बीमारियों से शिफा दे दे, रिस्क वसी कर दे, बरकत वसी कर दे, शादियों की तंगियां दूर कर दे, रिश्तों की परेशानियां दूर कर दे, घरों की मौला उलझने खत्म फरमा, आपस में नफरतें खत्म फरमा, मोहब्बतों को आम कर दे, राहतों को आम कर दे, आफियतों को आम कर दे, बरकतों को आम कर दे, खैरों को मुतवज्जे कर दे। तेरे नाम में बड़ी बरकत मौला, अपने नाम की बरकत अता फरमा, अपने नाम की खैरें अता फरमा, अपने नाम की खैरात अता फरमा। मौला भिखारियों को दे दे, सारे मांगते हैं, हाथों के कशकोल बना के बैठे हैं, इन हाथों के कशकोल खाली न भेज, सही भर दे, अपनी रहमत से भर दे, दुनिया में भी दे दे, आखिरत में भी दे दे, बरकत वाली मौत दे दे, ईमान वाली मौत दे दे, ईमान वाली कब्र दे दे, ईमान वाली जिंदगी दे दे। हमारे मुआशरे को अमन से भर दे, हमारे मुआशरे को ईमान से भर दे, हमारे मुआशरे के हर फर्द को अमन अता फरमा, सुकून आफियत अता फरमा। अल्लाह फिरकों की नफरत खत्म कर दे, अल्लाह मजहब की नफरत खत्म कर दे, जुबानों इलाकों की नफरतों को खत्म फरमा। दिल तो तेरे कब्जे है मौला, तो दिलों को फेर दे, तो दिलों को फेर दे, तो दिलों को फेर दे, जितने आए हैं सबकी मुरादें पूरी कर दे,
जितने आए सब की झोलियां भर दे। बोला मैं तो खुद भिखारी हूँ, मैं इनको क्या दे सकता हूँ, सही तू दे देना। अगर खाली गया अन्ना मेरा मौला, तू अता फरमा, तू अता फरमा, दुनिया भी अता फरमा, आखरत भी अता फरमा, बरकत भी अता फरमा, आफियत भी अता फरमा, रिस्क भी अता फरमा, सेहत भी अता फरमा, चैन भी अता फरमा, मोहब्बत भी अता फरमा, सुकून भी अता फरमा, अमन भी अता फरमा, सारे आलम में अमन और ईमान दे दे, चैन और सुकून दे दे। जिन्होंने दुआओं के लिए कहा चाहा लिखा उनकी दुआएं कबूल फरमा, जो यहाँ हाजिर हुए उनकी दुआएं कबूल फरमा, जो गायब है उनकी दुआएं कबूल फरमा, बिन मांगे अता फरमा। नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। व सल्लल्लाहु अला नबियिल करीम व अला आलिही व सहबिही व अहले बैतिही व इत्रतिही अजमईन, आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हज़रात को किसी वजीफे से पैदा हुआ हो, टोटके से पैदा हुआ हो, किसी भी चीज से, तो जरूर बताएं। अल्लाह के मखलूक को नफा पहुंचे और अल्लाह के मखलूक को नफा अल्लाह को बहुत पसंद है। कौन बताएगा? आप बताएंगे और आप बताएंगे और कौन बताएगा? हाँ जी, किसी का पैदा पहुंचा हो उसको मामूली ना समझे बल्कि जरूर बताएं। हाँ जी, और कौन बताएगा? हाँ जी, माइक ऐसे पकड़ेगा जैसे मैंने पकड़ा। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से एक साल पहले मेरी ताई की कुत्ते पर खराब हो गए थे, तो उन्होंने डॉक्टर के पास भेजी थी, तो डॉक्टरों ने जवाब दे दिया बिल्कुल। तो मैंने उन्हें हामिम ला इंसुरन पढ़ने का कहा, तो उन्होंने सारी रात उन्होंने खुद नया पढ़ा, उनकी बेटी ने पढ़ा। तो जब उनकी बेटी ने पढ़ा तो डॉक्टर खुद हैरान हो गए कि इनके जो गुर्दे हैं जिनका डायलिसिस हो रहा है वो तो बिल्कुल यानी कि ठीक हो गए, उनकी हालत बेहतर होगी कल से। तो तकरीबन वो पढ़ते हुए इस तरह वो छह महीने तक ऐसी यानी कि जिंदा रही। पर हमला इन सब उनकी बरकत से जब उनका वक़्त करीब आया तो उन्होंने पहले सोच रूप औसत पढ़ी, पर फिर उनकी पहला करना पड़ा और सबको भी पढ़ाया और इस दुनिया से रुख होकर चलेगी। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद इब्राहिम जहानिया। हज़रत साहब, मुझे बहुत डराने का आते थे, आपने जो बताया था कि जो रात सोने से पहले या मुतकब्बिर हो, सात मरतबा पढ़ ले सुखाने साहब नहीं आएंगे, तो या मुतकब्बिर हो या मुतकब्बिर हो, तो इंशाल्लाह अब वो कम हो गए हैं। मासूम बच्चों की दुआ अल्लाह ताला के लिए फरमाते हैं, जिस दुआ मासूम बच्चे आने थे, तो मेरे बच्चे मदरसे जाते हैं पढ़ने के लिए, हमारे पे जाता है तो मदरसा करता है, तो बच्चे मुझे कहते हैं कि अभी गाड़ी है, तो मैंने कहा गाड़ी में मुझे जरूरत है, आप लोगों की जरूरत है, तो आप लोग अल्लाह से मांगे तो अल्लाह ताला देंगे। तो गाय गाय में उनसे पूछता नहीं जाते, आप आपने दुआ मांगी, तो वो कहते हैं हाँ कि हाँ दादा जी हमने नमाजी पढ़ी और दुआ में मांगी, तो जो मैंने मेरी जरूरत थी अल्लाह ताला ने जोर बताया मैं गाड़ी दे दी, तो गाँव की बरकत है। इसी तरह एक मौका किसी ने मुझे बताया था कि जब कोई ऐसा काम आपको कहें कि जो नामुमकिन है, तो हमें सुने और दिल में इन्ला आला को मैं सुन कदर करें, तो मेरे दिल में उसी दरखास्त थी कि घर किचन में और घर में अलमारी लकड़ी की अलमारी बनवा दें, तो खामोश हो गया और फिर मैंने तीन दफा इंद्रला को मौसम कर पाया, तो अल्लाह ताला ने वो भी सबक बना दिया और मेरे घर की किचन और अलमारी बन गई। तो अल्लाह ताला जाऊँ के जरिए हमें आमल करने की और अल्लाह से लगे की तोहफे के पास फरमाए।
मलसी से हमारी साहब दुकान पे एक आदमी आया बहुत परेशान था, रिजल्ट कार्ड उसके हाथ में था, कहता कि मेरे बेटे ने मैट्रिक किया है और इसने फर्स्ट डिवीजन नंबर हासिल किए हैं 550 में से 513 नंबर थे, कहता लेकिन 3 माह से ना मेरा बेटा पता नहीं कहाँ चला गया, किसी ने वॉक कर लिया या गुम हो गया, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरा बेटा बड़ा लाइट था इस तरह। फिर मैंने उसे या रब्बी मूसा या रब्बी कलीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वाला अमल बताया कि आप ये लाखों की तादाद में आपका सारा घर करें। तो मैंने कहा अगर आपका बेटा मिल गया तो आपने मुझे दुकान पे बताकर जाना। उसके बाद मैं भूल गया कि मैंने उसे बताया था, अभी कुछ दिन पहले वो मेरी दुकान पे ना मिठाई लेकर आया, कहने लगा कि आपने वो अमल बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा मिल गया। दूसरा मुझे ये कि पिछले दिनों मेरी वालदा की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई, रात का वक्त था तो हमने अजान और अपना फितर वाला अमल किया, अल्हम्दुलिल्लाह से उनकी तबीयत काफी बेहतर हो गई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तकीब नासर है और मैं फैसलाबाद का रहने वाला हूँ। मेरा आईडी कार्ड गुम हो गया था और यार आपका बताया हुआ दूसरा वो मैंने मुसलसल 3 दिन पढ़ता रहा तो मेरा आईडी कार्ड मिल गया, जबकि मेरे आईडी कार्ड का एड्रेस जो था वो फैसलाबाद का था। और दूसरे नंबर पे हमारे घर में चोरी हुई थी, अक्सर पैसे चोरी होते रहते थे लेकिन जो अल्जाम मुझे आता था क्योंकि मैं अपने फूफो के घर रहता हूँ, ठीक है, तो मैं ये वजीफा करता यार या रब्बी मूसा या रब्बी कलीम और अपने घर वालों का भी करना था। तो ठीक 5 से 15 दिन पहले तो जो चोरी करता था वो खुद ही उसने मान लिया कि मैं जेब निकालता रहा। अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरा तल्लक खुदियाँ खास कसूर से है, हम देश में हमारा नाम है, हम ये वजीफा करना शुरू किया, हमारे घर में बहुत परेशानी और मुश्किलात थी, 12 एकड़ जमीन किसी आदमी ने आया था, अभी उसने छोड़ दिया अल्लाह का शुक्र और घर में पूरी शक्ति हम अमल कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वजीफा हम कर रहे हैं या रखी दो या रखी कौन सा मैंने आपको बताया था यार रकीब हो यार रकीब मौजूद में आपने बताया था कि सिला रहमी के हवाले से अगर आप कोशिश करें और तो अल्लाह ताला रास्ते खोल देते हैं, तो मैंने इस तरह ही 2 दिन पहले ही कुछ लोगों में झगड़ा था तो मैंने कोशिश की तो अल्लाह का शुक्र है उन्होंने इस्लाह हो गई। उस्मान अल फ्लावर्स से अल्लाह पाक जल्लशान हो हमें सबको अमाल के करने वाला अमाल के बांटने वाला और तस्वीर खाने का जो पैगाम है कि अमाल से पलने बनने और बचने का यकीन कि हम पलेंगे अमाल से, हमारे काम बनेंगे अमाल से और दुनिया खत के गमों से अगर बचेंगे तो अमाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह ने यकीन अता फरमाया।